The late Ustad Sabri Khan of the Senia Gharana of Rampur Moradabad was among the 20th century's most important exponents and musical ambassadors of the Sarangi and Hindustani classical music. He underwent training under his grandfather, Ustad Haji Muhammad Khan, his father, Ustad Chajju Khan, and his uncle, Ustad Ladan Khan of Rampur. He had the honor of performing the Indian national anthem on All India Radio in 1947 upon the occasion of India's independence. As a soloist and accompanist, he performed on some of the globe's top stages with and for some of the 20th century's greatest legends. Ustad Sabri Khan was a recipient of the Sahitya Kala Parishad Award, the Uttar Pradesh Sangeet Natak Academy Award, the National Sangeet Natak Academy Award, a gold medal from the Pakistani ambassador, the Padma Shri Award, and the Padma Bhushan Award. Ustad Sabri Khan Senia Gharane de son, jo ke Rampur aur Moradabad de silsile naal sambandh rakhda si, और वीवी शताब्दी दे दिग्गज जड़े शास्त्री संगीत दे नुमाइंदे होए ने जिम्मेवार हाफिज होए ने विद्यावान दे उन्हां विच्चों एक हन गए। ये सारंगी दे राजदूत वांगों भी जाने गए। इन्हां दी सिख्या अपने दादा उस्ताद हाजी मुहम्मद खां होना दे चरणा च बैके हुई, अपने पिता उस्ताद छज्जू खां होना दे चरणा च फिर बैके हुई, ते इन्हां दे अंकल इन्हां दे चाचा उस्ताद लद्दर खां जिहड़े रामपुर दे सन, उन्हां ने भी इन्हां नूं शिक्षा दित्ती। इन्हां नूं ओ शौहरत हासिल सी या मौका हासिल सी, इन्हां नूं मुबारक पिया जदों 1947 विच ऑल इंडिया रेडियो ने पहली बार नैशनल एंथम जदों वजाया सी उदों आप भी सारंगी वजाई सी। भावें एकल वादन होवे भावें संगत होवे, वीवी शताब्दी के वड्डे जड़े लैजेंड्स होए ने, वड्डे फनकार होए ने दुनिया के, उन्होंने नाल इन्होंने वजाया है। इन्हों साहित्य कला परिषद अवार्ड, उत्तर प्रदेश का संगीत नाटक अकैडमी अवार्ड, राष्ट्रीय संगीत नाटक अकैडमी अवार्ड, पाकिस्तानी एंबैसडर वालों गोल्ड मैडल, पद्मश्री अवार्ड तो पद्म भूषण नाल भी सन्मानित किया गया। I welcome you all to the 112th Mela of the Yarnath Virtual Baitak Series. I'll be in conversation today with Ustad Kamal Sabri, who is a Sarangi exponent of the Moradabad Gharana. He began his training in Sarangi and vocal music from the age of 5 under his father, Ustad Sabri Khan. He soon established himself as a soloist and accompanist, working with musicians from India and abroad, including Ustad Mustafa Fateh Ali Khan, Ustad Zakir Hussain, and Chikoria. A top-graded artist of the All India Radio, Sabri has performed throughout India and abroad at major festivals including the Harwalab, Tansen Samaroh, Saptak Swami Haridas Music Festival, ITC Sangeet Sammelan, World Peace Concert, Sangeet Natak Academy Swaranotsav, Art of the Bow, Lahore's World Music Festival, BBC's Millennium Concert, and Lu 24 Hours of Raga in France, of course. As a musical educator, he has served as a guest lecturer at prominent universities and conservatories across the globe. Kamal Sabri is the recipient of the Indo-Western Society of Instrumental Music's Best Instrumentalist Accolade, the Indo-Sri Lankan Cultural Council's 2000 Young Maestro Award, and the title Sarangi Sultan Khitab from Harwalab Music Festival. Ustad Sabri Khan साहब की याद मनाते अज मैं हम वार्ता होवगा उन्होंने बेटे उस्ताद साबरी कमाल साबरी के नाल, जो कि मुरादाबाद घराने के सारंगी निवासन और इन्हों की मुंडली सिक्ख्या अपने पिता उस्ताद साबरी खां उन्होंने कोलों शुरू हुई 5 साल की उम्र में ही, और इन्होंने बहुत छेती फिर अपना नामना खटिया। वड्डे दिग्गज जड़े कलाकार हन गए उस्ताद नुसरत फतेह अली खां, उस्ताद जाकिर हुसैन चिकोरिया वर्गिया नाल इन्होंने संगत की है। टॉप ग्रेड आर्टिस्ट हैं ऑल इंडिया रेडियो के, इन्होंने हिंदुस्तान और पूरी दुनिया में
ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸਮਾਰੋਹਾਂ 'ਚ ਵਜਾਇਆ ਹੈ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਨਾਮ ਲੈ ਚੁੱਕਾ ਹੋਇਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਆਨਰਸ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੰਡੋ ਵੈਸਟਰਨ ਸੁਸਾਇਟੀ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਲ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦਾ ਬੈਸਟ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਲਿਸਟ ਐਕੋਲੇਟ ਮਿਲਿਆ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਡੋ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਨ ਕਲਚਰਲ ਕਾਉਂਸਲਸ ਸਨ 2000 ਦਾ ਯੰਗ ਮਾਇਸਟਰੋ ਅਵਾਰਡ ਔਰ ਸਾਰੰਗੀ ਸੁਲਤਾਨ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਹਰਵਲਭ ਸੰਗੀਤ ਸਮਾਰੋਹ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਅਤੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਰੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਆਪਨੇ ਤਾਲੀਮ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰ ਸੱਦਿਆ ਗਿਆ। ਕਮਾਲ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦੀ ਯਾਰਨਾਥ ਵਰਚੁਅਲ ਬੈਠਕ ਸੀਰੀਜ਼ ਮੇਲਾ 112। ਤੁਹਾਰਾ ਕੈਦੀ ਨੰਬਰ 112 ਹੈ। ਕੈਸੇ ਹੋ? ਦੇਖ ਲਓ, ਇਸ ਹਮ ਕਿਤਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਹਮ ਮਤਲਬ ਬਾਤਚੀਤ ਫੋਨ ਪੇ ਤੋ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰ, ਲੇਕਿਨ ਮੁਲਾਕਾਤ ਐਸੇ ਦੇਖ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਤੁਮ ਤੋ ਵੈਸੇ ਕਿ ਵੈਸੇ ਜਵਾਨ ਹੋ, ਬੁੜਾ ਮੈਂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੂੰ, ਦੇਖੋ। ਔਰ ਕਿਆ ਦਾੜੀ ਚਿੱਟੀ ਹੋ ਗਈ, ਨੀਅਤ ਤੋ ਕਾਲੀ ਹੈ ਬਸ ਵਹੀ। ਔਰ ਕੈਸੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹਾਊਜ਼ ਦ ਯੂ ਨੋ ਦ ਚੇਂਜ ਦ ਵਰਲਡ ਟ੍ਰੀਟਿੰਗ ਯੂ ਆਲਵੇਜ਼ ਥਿੰਕ ਘਰ ਕੇ ਤੋ ਤੰਗ ਹੋਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਥ ਇੱਕਦਮ ਦਿਲ ਆਲ ਬੀ ਫੈਡ ਅਪ ਕੇ ਕਿਆ ਜਨਾਬ ਘਰ ਮੇ ਬੈਠੇ ਸੁਬਹ ਸੇ ਰਾਤ। ਪਰ ਟ੍ਰੈਵਲ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ਇੱਕਦਮ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਟ੍ਰੈਵਲ ਸਭ ਬੰਦ ਹੈ। ਬਟ ਘਰ ਮੇ ਬੱਚੋ ਬੱਚੋ ਜੋ ਸੀਖ ਰਹੇ ਹੈ ਬੱਚੇ, ਉਨਕੇ ਲਈ ਤੋ ਮੁਬਾਰਕ ਹੈ ਨਾ ਸਮਾਂ। ਮਤਲਬ ਜਬ ਵੋ ਬੁੜੇ ਹੋਗੇ ਤੋ ਬਤਾਏਂਗੇ ਕਿ ਹਾਂ, ਹਮਾਰੇ ਅੱਬਾ ਹਜ਼ੂਰ, ਹਮਾਰੇ ਚਚਾ, ਹਮਾਰੇ ਤਾਊ, ਥੈਂਕਸ ਟੂ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਕਿ ਵੋ ਘਰ ਮੇ ਕੈਦ ਹੋਏ ਤੋ ਹਮੇ ਤਾਲੀਫ ਹੋਈ। ਸੋ ਵੋ ਇਹ ਵੀ ਗਾਥਾਓ ਕਾ, ਅਗਲੀ ਅਗਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਕੀ ਗਾਥਾਓ ਕਾ ਤੋ ਹਿੱਸਾ ਬਨੇਗਾ। ਓ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਤੁਹਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਤੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਵੋ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ। ਅੱਛਾ, ਵੋ ਮੈਨੇ ਸੋਚਾ ਕਿ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਮੇਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਥੀ ਨਾ ਸਾਰੰਗੀ, ਆਈ ਥੋਟ ਕਿ ਵੋ ਜੋ ਅਲੱਗ ਸੀਨ ਥਾ ਉਸਕੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਮ ਥੀ, ਵੋ ਅਭੀ ਵੀ ਵੈਸੀ ਕੀ ਵੈਸੀ ਹੈ। ਅਬ ਅਬ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਬ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਗੁਰਿੰਦਰ ਫੋਰ ਦੈਟ ਵਾਰਨਿੰਗ। ਹਾਂ, ਅਬ ਤੋ ਆਏਗੀ, ਅਬ 100% ਕਰ ਦਿਆ ਮੈਂ ਵੋ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੋ तो बड़ा अच्छा, ये कम से कम ये जो माहौल बना है इससे ये कि घर पे रह के घर में जो बच्चे हैं उनको सिखा पा रहे हैं और थोड़ा वक्त घर पे बिताते हैं, इसको इसको थोड़ा पॉजिटिव लिया जाता है कि जो ये वक्त है इसको थोड़ा अपने घर में बच्चों के साथ बिताया जाए और अपने रियाज, अपनी पुरानी बंदिशें जो लोगों से सीखी हुई हैं, पुरानी चीज़ें उनको याद करें, उन पर रियाज करें, उनको निकालें और उन पर काम करें, उन पर काम करने की कोशिश करें। क्या आजकल मतलब जो इन दिनों में क्या चीज़ है जो बड़ी देर के बाद तुमने देखी कोई? भाई ऐसे कुछ राग जो मेरे वाली साहब से सीखे और उस वक्त मतलब ये कि अक्सर जब ट्रैवलिंग पे होते हैं तो आप उसमें इतना ध्यान नहीं दे पाते, लेकिन जब घर पे होते हैं तो फिर उनको सोचते हैं उनके बारे में। और जैसे कि कुछ ऐसे राग हैं जो उन्होंने मुझे बताए और उन पर मैंने अब उस पर सोच रहा हूँ ज़रा उस पर कि किस तरह से उसकी वसत हो, कैसे उसको खोला जाए और उसमें क्या हो सकता है। कोई खास साझा करोगे जो पिछले महीनों में जो देखा है, जो उन्होंने बताया था, जो अब तिजोरियों में से निकला है? हेलो, आई थिंक दिस इज सिग्नल इशू। कमाल, आवाज चली गई थी, सुना नहीं, अब आई है आवाज। अब फिर से मेरे सवाल का जवाब फिर से दें। हाँ, धमार एक रिकॉर्डिंग है उनकी बड़ी जबरदस्त, जो बसंत में उन्होंने धमार बजाई है, अच्छा। की अमेरिका में,
बर्कले यूनिवर्सिटी में उसकी रिकॉर्डिंग में सुन रहा था और मैं भी कोशिश कर रहा था कि उस तरह से दमार को डेवलप किया जाए। अरे वाह, क्योंकि हाँ सारंगी पे मैंने आज तक उनके अलावा किसी से दमार नहीं सुनी। अच्छा, तो सुनाओ ना, कैसे कैसे चल रही है, कुछ दीदार कराओ उसके। 14 कॉम्पोजिशन सुनाता हूँ। हाँ कॉम्पोजिशन ही, कॉम्पोजिशन ही। इस तरह से उन्होंने उसको डेवलप किया और आगे उसको बहुत ही खूबसूरती के साथ, और खासियत ये रही कि जैसे उसकी डेवलपमेंट होनी चाहिए ध्रुपद के अंदाज से, उसके बाद दमार बजाई, पहले ध्रुपद का आलाप किया उन्होंने जिसमें मूर्खी बिल्कुल नहीं बजाई, तो ये बिल्कुल, और वो ऐसे सारंगी वादक रहे कि जो हम कहते हैं कि सारंगी सौरंगी से बना, तो उन्होंने सारंगी के सौरंग अगर पूरे करते थे तो वो उस्ताद साबरी खान साहब से मैंने वो चीज़ें सुनी और उन्होंने सारंगी पे ध्रुपद अंदाज भी बजाया, धमार बजाई, ख्याल गायकी बजाई, संगत करी, और संगत भी कई कई घरानों की, ये नहीं कि एक ही घराने की ज़्यादा संगत कर रहे हैं, कभी पटियाला घराने की संगत कर रहे हैं, बड़े गुलाम अली खान साहब के साथ भी बहुत बजाए, अमीर खान साहब के साथ, और पटियाले के फतेह अली खान साहब, अमानत अली खान साहब, और सलामत अली, नज़ाकत अली खान साहब के साथ उनकी बहुत संगत रही, और जसराज जी के साथ, भीमसेन जी के साथ, पुराने वक्त के अपना ओमकारनाथ ठाकुर जी, और ये कृष्णा राव शंकर पंडित जी, ये सब ऐसे, मेरे ख्याल है कोई घराना उनसे बचा होगा जो उन्होंने नहीं बजाया, वरना तो मेरे ख्याल है हर घराने की, और आगरे घराने में शराफत हुसैन खां साहब, लताफत हुसैन खां साहब, सारे बड़े बड़े अजमत हुसैन खां साहब के साथ उन्होंने सारंगी बजाई, तो सारंगी के हर रंग को उन्होंने, और सारंगी में जो संगत करने का अंदाज है वो मेल की अलग जो चारगा होती है, पहले तार को सुर मान के संगत करते हैं, लेकिन अगर लेडीज के साथ बजा रहे हैं, जैसे रोशन आरा बेगम जी के साथ उन्होंने किराना घराना रोशन आरा बेगम जी के साथ बहुत बजाया, तो उसमें फिर वो बीच के तार को सा मान के और पहले तार को पा मान के, तो ठट स्टाइल उन्होंने बजाई, और ऐसी ठट स्टाइल बजाई क्योंकि लेडीज का सुर नीचे का होता है, पांचवा गाला, चौथा गाला, इस तरह से ऐसी ठट बजाई कि मैंने ऐसी ठट किसी और से सारंगी में नहीं सुनी, क्योंकि अक्सर वो स्टाइल बहुत ही कम मैंने ना बड़े बड़े सारंगी वादों को से वो स्टाइल नहीं बजता था। ठट वो ढाड़ का वाला, ढाड़ी वाला स्टाइल था ना, जो आगे से ऊंचा चलता था वो। सारंगी बजाने के तीन तरीके होते हैं, चार का होता है जिसमें आप पहले तार को सा मान लेते हैं, एक स्टाइल होता है जब आप इसको सा मानते हैं, ये मां बन गया, अब ये मां मध्यम ठाट बन गई है, जाग परी मैं तुझसे अब ये मध्यम ठाट बन गई, अब इसको अगर हम पंचम बनाएंगे, तो ये पा बन गया, अब ये सा, अब
ये पंचम से बन गया। इसमें उन्होंने ऐसे ऐसे राग मालकोस भी ऐसे ही बजाते थे वो। अच्छा। तो एक बार मैं किशोरी जी का साथ उनका आइटम मैंने सुना कमानी में, मालकोस वो गा रही थी और मेरे वालिद साहब साथ साहब रिखा साहब सारंगी पे थे। तो मैंने बाद में पूछा, मैंने कहा क्या ये पहला तार आपने क्या मध्यम में मिलाया था? कहेंगे नहीं, पंचम में मिला। मैंने सारंगी छेड़ी तो वो पंचम में, और पंचम की उसमें आवाज़ नहीं आ रही। तो क्या उनको महारत हासिल थी सारंगी पे कि हर राग उन्होंने जो है वो जब लेडीज़ के साथ बजाया तो इस कमांड के साथ के वो लग ही नहीं रहा। और ऐसी भी संगत करी कि कभी कभी एक बार आगरे घराने के गवैया आए हुए थे दिल्ली, तो उनका प्रोग्राम था, मैं गया साथ में। ऐसे मुश्किल उन्होंने राग गाया तो पापा कहने लगे कि मैंने तो यार ये राग मुझे पता नहीं था, लेकिन उस वक्त ऐसे लग रहा कि जैसे कब से उनका रियाज है। क्योंकि संगत जो है कुलदीप भाई, आपको तो पता है कि संगत सारंगी पे असल पे जो सारंगी की पहचान होती है सारंगी की, वो संगत से ही पहचान होती है। और दुर्पत दमार में भी सीनियर डागर ब्रदर्स के साथ उन्होंने बहुत बजाया, साहब अमीनुद्दीन खान साहब डागर के साथ और जितने भी, और फरीदुद्दीन डागर खान साहब के साथ, पहले उस्ताद अलाबद रहीमुद्दीन खान साहब के साथ मेरे साथ बहुत बातें होती थी। हाँ, इतना बजाया, बल्कि ये फहीम साहब ने बताया, क्योंकि मैंने उनकी संगत करी फहीम साहब के साथ भी मैंने ये बेटा, वो तो रहते थे कि इंतजार करते थे कि कहाँ भाई रेडियो में चाय पी रहे हैं पापा जी, तो वहाँ से चले गए कैंटीन में, बुला के चलो जी मेरा आइटम है आप मेरे साथ बजाएंगे। मेरे दादाओं के साथ भाई अवतार सिंह गुरचरण सिंह के साथ बजाया उन्होंने दुबारी में, और मुझे उन्होंने रेडियो में सरंदा दिखाया, कहें कि हम पहले तो सरंदा भी बजाते रहे। सरंदा भी बजाया उन्होंने, मतलब पियानो पे बैठ गया तो पियानो ऐसा बजाते थे। तो मोस्ट कंप्लीट सारंगी वादक अगर कोई हुआ क्लासिकल हमारे हिंदुस्तान संगीत में तो वो उस्ताद साबरी खान साहब थे, बस उनसे पहले के सारंगी वादक। अरे अरे, अब इतनी ज्यादा अपने वालिद की तारीफ मत करो अपनी जुबान से। नहीं नहीं नहीं, मैं वालिद बना के तारीफ नहीं कर रहा, मैं सारंगिया बना के, क्योंकि उस्ताद। अरे अरे, मैं तो छेड़ूंगा तुम्हें, जो मर्जी करो, तुम्हें तुम्हारा काम है छेड़ना। तो इसलिए मैं उनकी काम की इसलिए, बल्कि तारीफ काम खुद तारीफ करवाता है। बेशक काम कि आप जबरदस्ती किसी की तारीफ करेंगे वो भी पता लग जाएगा, और काम के साथ तारीफ करेंगे दलील के साथ वो भी पता लग जाएगा। तो उनका तो सब काम मौजूद है, सारे गवैयों के साथ उनकी संगतें अब निकल रही हैं, रेडियो से रिलीज हो रही हैं। कृष्ण राव शंकर पंडित जी की रिकॉर्डिंग रिलीज हुई जिसमें खान साहब बजा रहे हैं, और सिद्धेश्वरी देवी जी की रिकॉर्डिंग रिलीज हुई है, बड़े गुलाम अली खान साहब की रिकॉर्डिंग रिलीज हुई है, अमीर खान साहब की, उसमें सब में साबरी खान साहब संगत में हैं माशाल्लाह। और मैं जब हमें लेट एटीज की लेटर एटीज की बात है कि हम पंजाब आर्ट्स काउंसिल में हम प्रोग्राम था तो हम गए, तीन चार लोग यूनिवर्सिटी के भी थे दोस्त यार हमारे, तो आई थिंक 89 की शायद बात होगी, तो या 88 की ऐसे कुछ था। तो हम नीचे बैठे, वो आर्ट्स काउंसिल का पता नहीं तुमने देखा है कि नहीं, याद है वो बड़ा हॉल है, यानी कि सीढ़ियां हैं ऊपर, तो वो वहां पे ना ऊपर बैठे हैं और हम लोग नीचे बैठे आनंद रहे 4-5 घंटे वो रियासत अकेले कमरे में। यानी कि जो तुम बात कर रहे हो कि सारंगी की पहचान जो है वो संगत से है एक, पर वो संगत करने योग्य, और जो तुमने बात बताई कि कैसा एक विकट राग बजाया जो कभी वो कह रहे हैं कि मुझे मालूम ही नहीं था, पर बजाया ऐसे जैसे पता नहीं कितनी उस्तादी हो। हाँ बिल्कुल, तो पुराने ऐसे होते थे। और पर मैं ये अब ना थोड़ा जिक्र करना चाह रहा हूँ कि जिस तरह हमने उनको देखा है रियाजत के, इतना नाम हो 80s में, ही वॉज ऑलरेडी एस्टैब्लिश, ही वॉज सीनियर ऑफ द सीनियर्स ऑलरेडी, राइट, ही इज एट हिज लेटर एज नाउ, पर वो 4-5 घंटे उनका हमने, मतलब जब उनका पता नहीं अलार्म या कुछ लगा था, उनको मालूम था मेरा खाने का या नीचे लोग आए होंगे, बट वी हैड रीच अर्ली व्हेन वी वर लिसनिंग, ही वॉज जस्ट विदाउट ए ब्रेक प्लेइंग, और वो तीनों तारों के ऊपर सपाट की तान चल रही है, ऊपर तक चमड़े के ऊपर तक सा जा रहा है। जरा वो तुमसे मैंने कहा था हल्का सा दिखाओ उनका जो रियाजत का जो सपाट का चलते थे, आई वॉन्ट पीपल टू, खास करके जो एक तो बल के साथ जाते थे। हाँ बल के साथ, बल वाली थी। हाँ बिल्कुल, सीधा भी और बल बलदार दोनों थे वो। एक तो बल के साथ जाना होता था और एक खाली सपाट, जैसे कि मैं आपको Thank you.
ये तो एक आप सपाट जा रहे हो भाग में, श्याम कल्याण में का बड़ा उसी में रियाजत कहते थे कि आरोही अवरोही में सारा गाना बजाना है, अगर उसमें वो सही से आपकी सज जाएगी तो आगे बल निकलने में इजी रहता है, बलदार तान जाने में इजी रहता है सारंगी में, क्योंकि खासकर सारंगी में सबसे मुश्किल चीज़ है कि आप तान निकल कर जाएं। उसमें भी कई तरह की छूट की तान, गमक की तान, सपाट तान, बलदार तान, उलझट्टे की तान, तो ये सारी गज गट्टे की तान, खाली गट्टे की तान, गज की तान, ये सारी चीज़ें सारंगी की। इनको मैं चाहूंगा तुम डेमोंस्ट्रेट भी करो, मैं वो चंडीगढ़ी वापस जाना चाह रहा हूँ उसी पे, कि वो मुझे अब याद आ रहा था कि मियां मल्हार का वक्त था, मल्हार का कुछ था और हमारी हम बाहर फिर सैर करने लगे आउटसाइड ना सड़क के, प्रमिला पुरी जी के घर के सामने वाली सड़क है, तो मल्हार के ऊपर वार्ता, और क्योंकि उनको पता तो था ही क्योंकि जब मिलते थे तो मेरे दादाओं के बारे में, मल्हार के बारे में चर्चा हुई, मेरे से मियां मल्हार वो बजा रहे थे तो मैंने उनको शुद्ध मल्हार सुनाया जो सिर्फ सारे मापा धसा वाला है, इतने खुश मेरे से बहुत मतलब मेरे से हम सैर कर रहे हैं सिर्फ मैं और वो बड़ा मतलब स्वाद भी ले रहे हैं, मतलब हमारे दहाकों का फर्क है कम से कम कुछ एक का तो होगा ही मैं तो तस्वीरें देख के मैं हैरान हो रहा था, मैंने कहा कमाल जितना मर्जी जोर लगा रहे, जितने टशन उसके वालिद मार के गए हैं ना, कमाल विल नेवर रीच दैट, मतलब मैं तस्वीरें देख के बड़ा मैं फोटोशॉप ट्रीट भी कर रहा हूँ और मजा ले रहा हूँ तस्वीरों का, तो मतलब इमेजिन दैट ग्रैंड मैन, यू नो दैट ही इज इंटरेस्टेड इन द राग, वो जो मुझे याद है मैंने ध्रुपद सुनाया उनको गुरु अर्जन देव जी का, हे गो वे इतना प्यार किया उन्होंने, कहें कि ये तुम्हें कैसे याद होगी चीजें, ये तो सब भूल गए राग, मतलब आई वॉज अमेज एट दैट लेवल के इतना बुजुर्ग आदमी, दैट इज द फर्स्ट इमेज ऑफ हिज के रियाजत कर रहा है 5 घंटे, नहीं तो लोग तो अपनी शेखी मारते मुझों पे ताव दे के बैठे, अरे मैं उस्ताद होता हूँ, मैं पंडित होता हूँ, मैं भाई साहब होता हूँ और तुम सेवा करो भाई हम आए हैं शहर में, वो घंटे बैठे अपनी मिजाज में वो और उनकी सारंगी, और बाद में वार्ता कर रहे हैं, उनको जब पता ही था कि मैं उनका पोता हूँ बुजुर्गों का, अच्छा क्या सीख रहे हो कैसे चल रहा है, और एक बंदे ने उनसे पूछा जी आपका आशीर्वाद चाहिए कुछ नहीं होता आशीर्वाद क्या कहें कि रियाजत है बच्चा, रियाजत आशीर्वाद वही है, रियाज करो मैं क्या यार क्या बात है, मेहनत जो है वो कभी रायगा नहीं जाती, कहीं ना आपको इसका बहुत ही खूबसूरत अल्लाह ऊपर वाला जरूर फल देगा, मेहनत करते रहना है, मेहनत से कभी हटना नहीं है, और उनका ये भी नहीं मानना था कि आजकल जैसे लोग नए राग बना रहे हो, कहते हैं पहले ही बुजुर्गों ने इतने बना रखे हैं वही सिमट जाएं तो एक जिंदगी काफ़ी नहीं है, इसलिए उन्होंने कभी इससे भी विश्वास नहीं किया कि नए रागों को बनाया जाए। हाँ कॉम्पोजिशन उन्होंने काफ़ी की, मारू विहाग में, यमन में, श्याम कल्याण में उन्होंने बड़ी खूबसूरत एक कॉम्पोजिशन मैं सुनाता हूँ आपको, Thank you.
तो ये उनकी एक बड़ी खूबसूरत कॉम्पोजिशन उन्होंने की और मारू बिहाग में भी काफी की, बिहाग में भी उनकी हैं। तो उनका मानना था कि कॉम्पोजिशन आप राग को लेके करें लेकिन नए राग बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि नए राग पुराने बुजुर्गों ने इतने राग बनाए हुए हैं तो पुराने वही अच्छी तरह सिमट जाए, अच्छी तरह उनको कंट्रोल में आ जाए, वही बहुत बड़ी बात है। बिल्कुल। और कमाल, इसमें जो जो काबिले गौर है कि अगर हम म्यूजिकल क्रिएटिविटी की बात करें, उस दिन मेरी वार्ता हो रही थी बड़े एक विद्वान के साथ और आई थिंक वो लुका लोबार्डी जो बहुत बड़े कंपोजर हैं, या आंद्रेया विटेली, दो तीन लोगों से बात हो रही थी मेरी इसी बैठक सीरीज में कि एक राग पुराना हो जिसमें कोई आपको 20, 50, 100, 150 बंदिश एक ही राग में याद हैं। काबिलियत तो तब जानी जाती है जब आप उसमें कोई करिश्मा करके दिखाएं। उसमें कोई करिश्मा है? एक नया राग बना लिया, बंदिश बना ली, वो भी उसका ढांचा अगर देखे तो कोई कहां से कोई मिलता जुलता ढांचा है, जैसे हर परण में अगर पखावज की परण है तिटकता गदिगिन तो धा तो लाएंगे ही ना आप, अगर तिटकड़े तिटकता तिटकता गदिगिन धा आठ मात्रे तो वैसे ही भर गए और तिटकड़े तिटकता तिटकड़े गदिगिन धा तिटकड़े गदिगिन धा, ये कौन सी बंदिश है, ये तो बन चुकी है, कुछ पहले दिखाओ ना आप जो मुखड़ा उसका बना घिघ तिर घिघ दूं घिघ नणान घिघ, मतलब कुछ तो दिखाओ ना कि पहला करिश्मा क्या है। So, वो जो प्योरिस्ट जिसे कहते हैं साबरी खान साहब की जो विद्वता है वो इसमें है कि वो परंपरा के सामने खड़े होने से खौफ नहीं था उनमें, खौफ नहीं था और वो परंपरा के सामने खड़े होकर भी उनमें क्रिएटिव जूसेस थे कि हाँ ये वाह क्या बात है, दाद देकर के क्या बात है, ये राग क्या क्या बंदिशें हैं, बंदिश नहीं बंदिशें, और फिर उसमें से रास्ता देखना, ये काबिलियत है ना, अपनी क्रिएटिविटी डाल के उसे और खूबसूरत बनाने की कोशिश की के। और ये भी था कि लोग अक्सर ये करते हैं कि अपना नया राग बना लिया, अब उसको खुद ही आप जानते हो उसके कि क्या उसमें होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, सामने बैठा हुआ सुन रहा है आदमी वो उसमें कमी भी नहीं निकाल सकता क्योंकि उसे पता ही नहीं वो आपने कंपोज किया है, तो इसलिए वो कहते थे कि ऐसा राग बजाओ जो सब लोग सुने ताकि आपकी कोई कमी भी निकाले कि भाई ये राग ये तो आपने गलत कर दिया। ये उनका मानना था कि ट्रेडिशनल लोगों ने, उस्तादों ने, बुजुर्गों ने ऐसे ऐसे राग बनाए हुए हैं कि वो उनको समेटो पहले, मापदंड वो मापदंड तो वही है ना, अगर मुझे मुझे तुम्हारी विद्वता देखनी है तो मैं मालकौंस में जान जाऊंगा, कल्याण में जान जाऊंगा, भैरव में जा, आप मेरे को जान सकते हैं, अगर मैं अपनी, जैसे तुमने सही कहा कि अगर राग भी अपना बनाया तो हमें क्या मालूम कि विवादी क्या है, वर्जित क्या है, संवादी अनुवादी क्या है, वादी क्या है, अब बस इतनी बात पे कि नया राग है तो ताली बजाओ, बस क्या बात है, बड़ा भाई बलदीप सिंह कितना विद्वान होगा, उस्ताद कमाल साबरी देखो जी 50 नए राग बना दिए, क्या बात है। सही, ये मतलब उनका ऐसा मानना था कि हमेशा जो बुजुर्गों का काम है उसको सच्चाई से तौर पर करो, खासकर राग में कोई ऐसा काम नहीं होना चाहिए कि जिससे उसकी शुद्धता पे फर्क पड़े, उसके अंदाज पे फर्क पड़े। और यही नहीं, मैंने ऐसा भी सुना, किशोरी जी गा रही हैं और कह रही हैं कि जी खान साहब तो मुझे गवाते हैं और वल्लभ में बजा रहे हैं, और ये काम खुद कहलवाता है, ये किसी के कहने से आप ऐसी तारीफ नहीं करेंगे, नहीं। जब काम करते हैं और स्टेज पे जा रही हैं तो पहले सर पे हाथ रखवा रही हैं मेरे वालिद साहब से कि खान साहब दुआ कीजिएगा इज्जत, तो इस तरह से वो काम की तारीफ होती है और काम की ही पूजा होती है, बाकी आदमी डरा के खौफ ज़दा करके किसी को कुछ भी कहे वो अलग बात नहीं, उनकी जो हाँ बोलो जी जी। एक बार का जिक्र है कि मैं बैठा हुआ था और किसी सारंगी वादक ने मुझ पे रोप झड़ने के लिए रोप डालने के लिए कहने लगे, उनका भी काफी नाम था, वो कहने लगे जी ये
तुम्हें पता है कमाल सारंगी में सात मोहरे होती हैं, तो मुझे पता नहीं, मैंने कहा तो क्या सवाल कर दिया मैंने सात मोहरे, मैं घर पे आया मैंने कहा बाबा जी आपने मुझे सात मोहरे नहीं बताई सारंगी की, कह लेंगे मोहरे, अबे मोहरे तो शतरंज में होती है सारंगी में क्या काम मोर होगा, तो इस तरह से उनका। और पुराने के बुजुर्ग लोग तो उसी वक्त कमी निकाल के रख देते थे, स्टेज पे बजा रहे हैं, मैंने देखा एक आर्टिस्ट थे सरोद बजा रहे थे, खान साहब फहीमुद्दीन खान साहब सामने बैठे हुए, कहेंगे बेटा रिकव को देखो बेटा रिकव नहीं मिली उस सारे प्रोग्राम में उस बंदे से रिकव नहीं तो वो बेचारे रिकव ही मिलाते रहे। उसके बाद ऐसा हुआ कि बुजुर्गों का मैंने सुना कि ओमकारनाथ ठाकुर जी उस वक्त के बड़े गवैये थे और उन्होंने अनाउंस कर दिया जी आज मेरे साथ सारंगी पे वो बैठेगा जो मेरी तान गाएगा। तो मेरे वालिद साहब थे उस वक्त उस कॉन्फ्रेंस में, दूसरे सारंगी वादक थे, बड़े सारंगी वादक उस वक्त के, वो दोनों अपना ओमकारनाथ ठाकुर कुछ ऐसी बात ना हो कि हम मेरी बेइज्जती हो या उनकी बेइज्जती हो, हमारे लिए तो सब बराबर है, कि नहीं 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 आज मेरे साथ वो बैठेगा जो मेरी तान गाएगा स्टेज, दो सारंगी लेके बैठूंगा मैं। तो एक तरफ वो बुजुर्ग सारंगी वादक बैठे उस वक्त के नामी सारंगी, उस तरफ मेरे वालिद साहब, तो उन्होंने ताने जब अलाप वगैरह हो गया, ताने शुरू हुई, तो पहले उन्होंने तान कही, कहेंगे जी अब मेरे बाद साबरी खान तान कहेंगे, मेरे वालिद साहब ने तान कही और उन्होंने कह के रख दी। फिर दूसरी वो बनारस के बड़े सारंगी थे, उन्होंने तान कही तो वो ऐसी हुई नहीं, दूसरी बार कह लेंगे भाई दो तीन बार हो गया है ऐसी तान मेरी संगत नहीं हो रही जैसे साबरी खान कर रहे हैं, अब मैं तिवारा कहता हूँ इस तान को, तिवारा उन्होंने कही फिर भी नहीं हुई, फिर कह लेंगे जी आपको स्टेज पे से उठ जाना चाहिए साबरी खान संगत करेंगे। ऐसे ऐसे इम्तहानों से पास होकर एक कलाकार वो बने, और क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा इम्तहान है किसी भी आर्टिस्ट के लिए कि स्टेज पे बैठ के और कोई ये कहते जी मेरी तान कहिए आप गवैया, जो मेरी तान कहेगा वो बैठेगा आज, भाई किसी की भी बेइज्जती हो सकती है बिल्कुल, तो ऊपर वाले पे बात है, ऊपर वाला किसकी चांद चढ़ाएगा। उस वक्त ऐसे रास्तों से निकल कर, और जब ऑल इंडिया रेडियो में वो सारंगी बजाते थे तो उस वक्त ऑल इंडिया रेडियो में 70 सारंगी वादक सर्विस पे थे, और दिल्ली रेडियो में, और 70 सारंगी वादक अपने अपने वक्त के दिग्गज थे, उनमें से एक नाम निकल के ऊपर आया उस्ताद साबरी खान, क्योंकि वो हर गवैये के साथ हर गवैया मांग रहा है जी, हर गवैया अपने साथ कह रहा है जी हमारा प्रोग्राम उस दिन रखो जब खान साहब अवेलेबल हो, उस दिन हम उनकी संगत में गाएंगे। तो प्रोग्राम लोग आगे बढ़ा दिया करते थे, और उस वक्त के बड़े सारंगी वादकों के साथ उन्होंने जुगलबंदियाँ की, और उन जुगलबंदियों को पास करके आगे बढ़ते गए, और उसके बाद जनाब अली ऐसा नाम उन्होंने बनाया सारंगी की दुनिया में कि दोनों कामों को, क्योंकि अक्सर आप ज़्यादातर सारंगी में किसी ने संगत छोड़ दी मैं तो सोलो बजाऊंगा, या बड़े बड़े उस्ताद बंधु खान साहब का नाम लेते हैं सब बड़े सारंगी, लेकिन वो संगत ही नहीं करते थे, सोलो बजाते थे, और उनकी सारंगी अपनी उन्होंने बनाई थी, वो छोटी सारंगी थी अपना सारंगा, जो पुराना सारंगा कहलाता था टोटा, उसके ऊपर ढाडी हाँ टोटा या सारंगा खुले गए, और उसके बाद किसी ने वो। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि सारंगी का जो असली काम है वो जब तक आदमी के रंग से, क्योंकि मैंने भी सारंगी शुरू की, मैंने सबसे पहले नगमा देना शुरू किया पंडित किशन महाराज जी के साथ, उस्ताद जाकिर भाई के साथ मैंने बहुत नगमे बजाया, शामता प्रसाद जी के साथ, तो नगमे के बाद फिर मैंने अपना गज़ल बजाई हरी भाई के साथ, गुलाम अली जी के साथ बहुत मैंने गज़ल बजाई 18-19 साल की उम्र में, उसके बाद फिर मैंने अपना घुमरी दादरा ये सब बजाना शुरू किया गज़ल के बाद, गिरजा जी के साथ बहुत बजाया, परवीन जी के साथ, किशोरी जी के साथ भी बैठने का मुझे मौका मिला, और अच्छे अच्छे गवैयों के साथ सलामत अली खान साहब के साथ पटियाला लगे अपना फ़तेह अली खान साहब के साथ भी मुझे उनकी खिदमत का मौका मिला, नुसरत फ़तेह अली खान साहब के साथ कव्वाली भी मैंने बनाई। तो ये सब काम करके फिर मैंने सोचा कि अब सोलो की तरफ बढ़ा जाए, कि सारंगी के बारे में लोगों को परिचित किया जाए कि इसकी क्या वर्सेटिलिटी है, इसकी क्या वसत है, इसमें क्या और हो सकता है, और क्या हुआ है, और कैसे कैसे लोगों ने इस पर क्या काम किया है, और उसमें उस्ताद साबरी खान साहब का जो सबसे बड़ा योगदान है, उनकी योगदान की क्या वजह है कि वो इतने बड़े सारंगी वादक कहलाते हैं या इतने बड़े नाम बना सारंगी की दुनिया में, उसके क्या रीज़न है। तो ये बड़ा ज़रूरी था कि लोगों को ये इन्फॉर्मेशन जानी कि सारंगी एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट, लोग कहते हैं ये तो अकंपनिंग साज है, ये अकंपनिंग साज होना कोई इसकी कोई इसकी बुराई नहीं है,
इसकी कई हजार खूबियों में से एक खूबी है, क्योंकि अकंपनीमेंट करना कोई आसान काम तो नहीं है, दूसरे के काम को करना उस वक्त के जिस वक्त वो परफॉर्म कर रहा है और वो उसको एक महीने कर कर आया रियाज, ये कोई आसान काम तो नहीं है। आप तो गुनी लोग हैं बलदीप भाई, आप इस चीज़ को अच्छी तरह समझते हैं कि कैसे उसी वक्त बैठ के दूसरे के काम को उसके बराबर का करना या 90% भी करना, तो मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी बात, ये महारत उनको हासिल थी। और आज हम माशाल्लाह उनके उनके ऊपर तबसरा कर रहे हैं, उनकी उनके बारे में बात कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ मैं इस काबिल ही नहीं हूँ कि उनके बारे में, इतनी बड़ी शख्सियत और इतने बड़े सारंगी वादक और इतने बड़े वो महारत हासिल रखते थे अपने काम की, कि उनके काम की तारीफ तो वो लोग कर गए जो जो उनके बुजुर्ग लोग थे वो उनकी तारीफें करते थे। और फहीम खान साहब से मैंने, उनके दोस्त लोग जो थे फहीमुद्दीन खान साहब, खान साहब असद अली खान साहब, इतना अच्छे अच्छे बोले हैं वो, और परवीन जी और किशोरी जी उनके बारे में ऐसी बात करते थे ये लोग, सब उनके उनके वक्त के सर्कल था ये। हर इंसान से मैंने कभी उनके काम की कोई ऐसी कमी नहीं सुनी कि भाई कोई हमें डिस्टर्ब कर दिया, खान साहब बैठ गए तो, क्योंकि अक्सर क्या होता है ऐसे भी सारंगी वादक हुए, क्योंकि क्योंकि अकंपनीमेंट जो है वो एक आपका रोल है, कॉम्प्लीमेंटिंग रोल, जिसमें आप साथ वाले के काम को निखार कर और उसको साफ करके और उसको मदद करते हैं कि उसे रास्ता देखने में, उसको और आगे चलने में आसानी पैदा हो, ना कि ऐसे अकंपनीमेंट को बिठा लिया कि वो उस पर बेचारे में वक्त डाल दिया है, वो परेशान हो गया कि यार किसको किसको मैंने संगत में बिठा दिया। तो ऐसा करना मेरे ख्याल है बहुत ही ज्यादती है किसी भी गवैये के लिए। और अक्सर आजकल तो मैंने देखा है गवैये ज्यादातर हारमोनियम को प्रीफर करते हैं, क्योंकि एक सपोर्टिंग रोल मिल जाता है, एक सपोर्टिंग मुझे मिल जाता है। मुझे ये नहीं समझ आई कि मालकॉन्स बाजे पे कैसे बजता है, मुझे अभी तक समझ नहीं आई। कल्याण भी कैसे बजता है और बिलावल कैसे बजता है, मुझे उसकी गंधार मुझे नहीं मालूम कि बिलावल की गंधार कैसे लगेगी और कल्याण की कैसे लगेगी, मुझे नहीं मालूम। केदार की रिखब कैसे बाजे पे बजती मुझे नहीं मालूम, मैं नहीं बजा पाता ना, मल्हार की रिखब मुझे बजा पाता हूँ मैं वाकई नाकाबिल हूँ, मुझे बाजा बजाना नहीं आता। ये मैंने देखा कि आजकल बाजे ने रिप्लेसमेंट ले ली है सारंगी को काफी, और ये भी है कि ऐसे संगतकार करने वाले भी नहीं रहे और जो उन्होंने काम कर दिया। पर कमाल कि संगतकार तब होंगे जब आप इंस्पायर करेंगे, जब आप इंस्पायर ही नहीं करेंगे तो लोग अपनी, देखो जैसे मैंने इसीलिए शुरू में उदाहरण दिया, उनका प्रमाण दिया, एक एग्जाम्पल दिया कि सब कुछ हासिल कर चुके हैं वो, टॉप ग्रेड हो चुके कई बार, कितनी बार और कब के पद्म सब कुछ पा चुके वो हैं, और फिर भी वो बैठे हुए हैं 5 घंटे, ये नहीं कि उसी दिन उतना बाद में जब गपशप करके सैर करके फिर जाकर फिर सारंगी पकड़ी थी, बताइए। वो एक जुनून, एक इश्क होता है वो साज का, वो तभी होगा जब आपको कोई ये नहीं कि जाके मजदूरी भी करनी पड़े आमदन के लिए, होता है यार अब 1 घंटा बजा लिया, 2 घंटे बजा लिया, फिर रोटी कमा लें, ऐसे कैसे काम होगा। सो अगर आप उनको इफ यू ऑल्सो एंगेज द म्यूजिशियन, जितने साज अब देखो सारंगी तो फिर भी जी गई, ताउस जो सारंगी का खसम गिना गया यानी कि हस्बैंड गिना गया, ताउस भी बड़ा मुश्किल, डाइड माय ग्रैंड अंकल भाई अवतार सिंह, मतलब रेडियो में जब आते थे ओमप्रकाश मोहन जी, सब लोग कहते थे कि 1948-950 तक जब गांव से आना जलंधर रेडियो बजाने के लिए, सब लोग बाहर उनको मना के पेड़ के नीचे बिठा के ताउस सुनते थे। मेरे परदादा परचाचा बाबा ज्वाला सिंह, बहुत बड़ी मतलब गज्जा सिंह, कहते कैसे बड़े नाम हुए हैं, दे ऑल इंस्ट्रूमेंटाइड, वाई, बिकॉज वी स्टॉप्ड ऑनरिंग द प्लेयर्स, वी स्टॉप ऑनरिंग द इंस्ट्रूमेंट। और आज अगर सारंगी की बजाय वो बाजा जिसके ऊपर एक राग आप बजा नहीं सकते, अगर आप एक बाजा ट्यून भी कर लें आप किसी राग को तो दूसरा नहीं गा सकते जब तक आप रीट्यून ना करें। और जो अपना जो साज है, जो जिस साज ने इतनी सेवा की है और जिस साज की इतने बड़े विद्वानों ने सेवा की है, उस साज को अगर हम ठुकराते हैं तो हम अपनी संस्कृति का कत्ल कर रहे होते हैं। बेशक अब देखो रबाब थी, ध्रुपदी रबाब जो थी क्यों गई, सिर्फ इसलिए कि तांत जल्दी बदलने पड़ते हैं, मेटल तार डाली गई, मेटल डाला गया तो कहें पर्दा घिस रहा है या जल्दी घिस रहा है, तो फिर ऊपर मेटल प्लेट डाल दी गई,
अच्छा वो बहुत बड़ा है तो छोटा कर दिया, सरोद का जन्म हो जाता है। पर वो साज जो स्वामी हरिदास ने बजाया, मियां तानसेन ने बजाया, पूरे बजाते आए, और भाई मर्दाना ने बजाया, गुरुओं ने बजाया, भगत कबीर ने बजाया, वो साज का कत्ल कर दिया गया सिर्फ एक सहूलत के लिए। और आज वही सहूलत की आदत ऐसी है, साज मर गए पर सहूलत और सहूलत और सहूलत करने की आदत नहीं मरी, वो आज सारंगी को भी बलि चढ़ाने पे लगी है। हाँ, लेकिन ऊपर वाले का बड़ा करम है कि सारंगी के साथ एक ऐसी स्पेशल दुआ है कि इसको ना कोई मार सकता है। हाँ हाँ, बाकी साजों पे तो बद दुआ थी। एक बात नहीं होगी, वो वाली बात नहीं होगी। सारंगी असल में काफी अरसे तक वो कंपनी में चलती रही ना। हाँ हाँ, ध्रुपद मर गया पर ख्याल पे तो खास दुआ थी। ये क्या बात हो गई? ध्रुपद भी अरे छेड़ रहा हूँ तेरे को, मैं छेड़ रहा हूँ, फिर से छेड़ रहा हूँ। अरे पर वो ध्रुपद, वो जो था ध्रुपद मियाँ, वो ध्रुपद जी, वो जो मंगलाचरण सुनने को मिलते थे, हाँ वो ध्रुपद कुछ और था, ये तो 20वीं शताब्दी का ज्यादा सुनने को मिले है। हाँ पर तुम कह रहे थे यहाँ कि जी मैं यही कह रहा था कि जैसे कि सारंगी अभी बज रही है या लोग बजा रहे हैं आगे, लेकिन मेरे वालिद साहब ने हमेशा मुझसे ये कहा कि बेटे तुम ऑथेंटिसिटी पे ज़्यादा ध्यान रखना और हमेशा ये काम करना कि सच्चाई जो है ना उस पर मबनी रहना है, उसको बुनियाद बना के काम करोगे तो इंशाल्लाह आगे बढ़ते चले जाओगे और बढ़ते ही चले जाओगे। क्योंकि मैं एक बार का जिक्र मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि बड़ी मशहूर गायिका हुई, क्लासिकल वोकलिस्ट हमारे यहाँ की सीनियर मोस्ट वोकलिस्ट गंगूबाई हैंगे, उनके साथ मुझे उनकी खिदमत करने का भी मौका मिला और मुझे साथ में उनकी दुआ लेने का मौका मिला। मैं बैठा एक जगह, लेकिन मैंने उनको ये बताया नहीं वदीप भाई कि मैं किसका शागिर्द हूँ और किसका लड़का हूँ। अच्छा। तो मेरा एक दोस्त था जिसने वो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया था, तो एक सारंगी वादक हैं जो आपके साथ, आपको बहुत मानते हैं, साथ में बजाना चाहते हैं, तो कह लेंगे बेटा बुला लो उन्हें। तो मैं चला गया, तो अब मैंने सारंगी खोली और मैंने कहा माता जी कौन सा राग मिला लूँ। तो कह लेंगे बेटा मियाँ की मल्हार मिला लो, क्योंकि इन्हीं दिनों के दिन थे वो। तो मैंने मियाँ की मल्हार मिला ली सारंगी पे, फिर कह लेंगे जरा इसको छेड़ो मियाँ की मल्हार, बजाओ जरा सारंगी। मैंने हाथ पाथ डाला, बजाया जरा, तो ऐसे करके कान करके उन्होंने कोई एक दो मिनट सुना मुझे। कह लेंगे बेटे तुम्हारे अंदाज से लग रहा है कि तुम साबरी खान साहब के शागिर्द हो या उनके लड़के हो। तो ये समझ लीजिए क्या बात कि क्या कैसे कैसे आर्टिस्टों को उन्होंने सुना होगा सारंगी में कितना इंटरेस्ट है कि सारंगी बजाने के अंदाज से उन्होंने बता दिया कि बेटे या तो तुम उनके लड़के हो या फिर उनके शागिर्द हो। तो मैंने कहा माता जी मैं उनका लड़का भी हूँ, शागिर्द भी हूँ और आपकी सेवा के लिए आया हूँ। बड़ी आशीर्वाद दिया कुछ स्टेज पे, उन्होंने बोला कि इनके पिताजी ने मेरी बहुत मेरे साथ बजाया और मुझे बड़ी खुशी है कि उनके साहबजादे मेरे साथ बैठे हैं। मैंने कहा मैं बजा क्या सकता हूँ आपके साथ, बस आपकी कोशिश कर रहा हूँ और आपकी दुआ लेने के लिए आया। तो बड़ी मुझे दुआ दी उन्होंने। हमने तो ऐसा भी सुना अपने वाले साहब से कि गवैये ये नहीं सोचते थे कि सारंगिया ही हमारी तान कह जाए, कभी सारंगिया ने अपनी तान कही तो वो भी बड़े गुलाम अली खान साहब, अमीर खान साहब ने क्या क्या रख दी। बिल्कुल यही तान जा रहे थे भाई। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही ऐसे ही अंदाज गवैयों का होता, क्या इंटरेस्ट सारंगी में भी उनको, क्योंकि ये लोग सब सारंगी सीखे हुए लोग थे। अमीर खान साहब के वालिद बड़े गुलाम अली खान साहब के वालिद बड़े गुलाम अली, आप भी तो सारंगी बजाते थे पहले गुलाम अली खान। हाँ, मैंने खुद सारंगी सीखी बड़े गुलाम अली खान, छोड़ के बहुत अच्छा बजाते थे, अच्छे लेवल की सारंगी बजाई, मतलब यूं ही नहीं। और उसको छोड़ के फिर गाने पे उन्होंने काम किया तो दुनिया पे छा गया माशाल्लाह। और ऐसा काम किया कि सारंगी की भी तान के रख दी, सारंगी यूं करके देख रहा है कि ये तो क्या यार माशाल्लाह, ये तो लोग शेर लोग हैं। और तुम्हारे वालिद साहब का एक चीज जो एक क्वालिटी एक और मुझे ध्यान में आ रही है, वो है उनकी जो मुस्कान थी और उसमें वो बुरी नहीं हुई कभी। जी क्या कहना, बजाते बजाते बड़ा अच्छा वो मुस्कुराता हुआ चेहरा अपना देते और थे। वो मतलब वो परफॉर्मेंस की बात अलग है। मैं वैसे उनकी जैसे मुझे याद है ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली का वक्त है, तुम्हारा सोलो था। अच्छा। मैं फहीम साहब और तुम्हारे वालिद हम खड़े थे बाहर, ठीक है,
तुमने कोई तान का पलटा छोटा ख्याल चल रहा था तो तुमने एक पलटा शुरू किया बजाना, मुझे याद नहीं कौन सा राग था क्योंकि मुझे लगता 20 साल हो गए होंगे या 20 साल या ज़्यादा ही हो गए होंगे, आई थिंक 22-23 साल हो गए। तो वो जो मुस्कान जब तुमने शुरू ही किया, वही इनोसेंस मुस्काए और मेरी तरफ देखा और फहीम साहब की तरफ देखकर कहने लगे ये इसने सोचा है। आए आए आए, ये उनका प्यार है। आई टेल यू, आई मीन यू नो दिस वाज एक्स्ट्राऑर्डिनरी। बस मतलब उनका तुमने जो कहा कि और जो बड़े विद्वान हुए हैं वो तुम्हें देख रहे हैं बता रहे हैं, पर मैं वाकई तुम्हें नहीं, कभी नहीं बताया मैंने ये। नहीं नहीं उन्होंने खुद मेरे मुंह पे कभी नहीं बोली ऐसी बात। मैं और पापा साहब यानी कि फहीम साहब, हम दोनों को जिस मुस्कुराहट से वो उन्होंने बात कही, वो मतलब तुम्हारी उम्र से भी छोटे थे उस वक्त। ये मेरे इतने प्यार से और इतने मतलब फखर से उन्होंने कहा कि ये इसने सोचा है। हाय हाय, ये बड़ा मेरे लिए एक बड़ी दुआ है मेरे लिए, बहुत बड़ी। मतलब दैट वाज द ब्यूटी के आप किसी भरम में नहीं हैं, आप कर्म में हैं। और अगर कोई कर रहा है और एक माली जब होता है ना, माली जब कहता है यार क्या फूल खिला है, बंदा देखता है कि माली का तो काम उस पौधे की रक्षा करना था, उसकी हिफाजत करना था, उसको खाद देना था, उसको पानी देना था, पर उसका रंग कैसा होगा, उसकी खुशबू कैसी, उसके ऊपर नहीं वो बस कर सकता। और जब वो खिले जो खुशबू दिखे कहे कि यार ये फूल क्या बात है, मतलब दैट वाज द ब्यूटी। वो लम्हा कुछ जो बुजुर्गों के विद्वानों के जो लम्हे हैं वो एक पिनिकल है। और फहीम साहब का कहना माशाल्लाह माशाल्लाह मुबारक है मुबारक है, दैट वाज द ब्यूटी। हाँ मुझे मालूम है, तुम्हें नहीं बस हमसे प्यार करते बस। जा जाके मैं बैठता था उनके पास और मुझे बोलते थे कि बेटा आ जाए कर, मैं खास साहब के पास जाके बैठता था, वक्त गुजारता था, चीजें लेता था उनसे और बड़ा मुझे मोहब्बत से प्यार से कि बेटा तू मेरा बेटा है और मुझे अपने साथ यूरोप टूर पे ले गए, साथ में बजवाया करते थे, दुआ देते थे मुझे। तो बस ये बुजुर्गों की दुआएं मेरे लिए सब कुछ हुई हमेशा। और ये मैंने सोचा कि हम इनके साथ बैठ के, अगर बैठने के साथ साथ हमें कुछ शर्फ हासिल हो रहा है कि खान साहब की चीज़ें हमें मिल रही हैं, इससे अच्छा क्या है हमारे लिए कि उनकी दुआएं भी लग रही हैं साथ में। और क्योंकि अक्सर जो आर्टिस्ट बनता है वो चारों तरफ से जब तक उसको हर चीज़ से उसके अंदर पुख्तगी ना आ जाए, जब तक वो मुकम्मल आर्टिस्ट नहीं बन पाता। मेरे वालिद साहब का यही कहना था कि बेटा कभी अपने अंदर अहंकार और घमंड की भावना मत लेकर आना, ज़िंदगी में ये सोचना कि अभी और करना है और सफ़र है और आसान इसको बनाना है। तो उसका सिर्फ तरीका यही है कि हमेशा विनम्रता के साथ, झुकाव के साथ अपना काम करते रहो, आगे बढ़ते रहो, लोगों की दुआएं खुशबू बनोगे, हवा अपने आप आके बढ़ा के आपको आगे ले जाएगी। इसी तरह हम काम करते जा रहे हैं, बस सबकी दुआएं लेते जा रहे हैं और अल्लाह कामयाब कर रहा है, बड़ा उसकी करम नवाजी है। अच्छा वो जो पलटों की बात, वो जो तुमने जो उस वक्त, तुम्हें याद आ रहा है कुछ कि उस वक्त क्या तुम नया कर रहे थे? और वो मैं दो चीजें मैं दिखाना चाह रहा हूँ सबके लिए कि ये जो साज कमाल के हाथ में है इसके दादा का है। सो मैं चाह रहा हूँ कि वो डेमोन्स्ट्रेट करे कि अपने दादा के साज पे ऐसा साज, एक मिनट मैं वाइड एंगल कर लूँ, अब दिखाना। हाँ ये देखिए, ये साज मेरे दादा का। धीरे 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 दिखाओ, हाँ तेजी से। अब तो है वो ऐसे साज बनने बंद हो गए हैं और अब ऐसी सारंगी है भी नहीं, और ये साइज में भी सबसे बड़ी सारंगी है और अब थोड़ा छोटी सारंगी बन रही हैं इससे। लेकिन ये मैंने, ये हमारे घर पे रखी हुई थी, मेरे वालिद साहब भी इसको ज्यादा बजाते नहीं थे क्योंकि इसमें डबल एफर्ट करनी पड़ती है किसी चीज को, जैसे आपने सपाट भी मार रहे हो तो आप जो छोटी सारंगी पे बजा रहे हो उस पर जब आप रियाज करके इस पर करोगे तो इस पर डबल रियाज करना पड़ेगा क्योंकि इसका जो जो फिंगर बोर्ड है वो काफी वाइड है, काफी बड़ा है, उस पर आपको थोड़ी सी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। लेकिन मैं शुरू से थोड़ा चैलेंजिंग रहा हूँ, तो मैं मैं तार जो इस्तेमाल करता हूँ वो भी सारंगी का सबसे मोटा वाला तार। ये वो है जब मैंने तुम्हारे वालिद से कहा था कि मैं सारंगी बनाऊंगा अपने हाथों से, तो दिस वाज द इंस्ट्रूमेंट व्हिच ही सेड कि अगर बनानी इसके साथ ही बनाओ, और वो समय नहीं लगा। याद है तुम जब मैं घर एशियन में आता था
तो बड़े बुजुर्ग लोग इतनी बड़ी बड़ी सरंगी मतलब बजा पाते थे, वो लोग इतनी मेहनत करते थे इस पे, तो ये घर पे रखी हुई थी। तो हमारे गांव के उस्ताद भाई हरनाम सिंह ठट्ठे ठेपे वाले ताऊसी बजाते थे, पर सारंगियों पे बड़े बड़े सारंगियों वालों को हरा देते थे। पखाव जी सबसे बड़े हुए हैं वो, महाराज वीर सिंह नामधारी दरबार के जो महाराज प्रताप सिंह के छोटे साहबजादे थे, उनका कहना कि 47 से पहले बड़े हिंदुस्तान का हर पखाव जी आके लेकर आके हमारे पिता के सामने हाजिरी भर भर के गया है, कई कई घंटे सारी सारी रात बजा के। पर सबसे विकट पखावज अगर सुनी तो उस्ताद भाई हरनाम सिंह टिब्बे वालों, ठट्टा टिब्बा हमारा गांव, तो बहुत बड़ा संप्रदा हुई है संगीत की और इल्म की और विद्या के तालीम की। तो उनके हाथ ना इतने बड़े थे और सारंगी के ऊपर किसी से भिड़के जीत जाते थे। बताइए साज बता रहे हो ना कि बड़े साज वो कैसे बजा, छोटा तो बजाएंगे नहीं, बड़े हाथ है इतनी मोटी मोटी उंगली तो वो बड़े लोग थे और उन्हें और उनके पास टाइम था, वक्त था कि वो उस पे काम करते थे। जुनून था, पागलपन, मतलब पागलपन कहे मतलब मुबारक वाला पागलपन, जुनून सवार था, इश्क था, इश्क था यार साजों से। ओए तू कौन है ओए पीछे नीली शर्ट वाले? अब्दुल्ला हक, हेलो, हाउ आर यू यार, मार रहा है जरा। तो उन्होंने उनसे फिर मैंने कहा कि पापा ये मैंने बजाना है, वो कहने देख ले भाई इसमें मेहनत डबल करनी पड़ेगी, बिल्कुल आसान साज नहीं। मैंने कहा निकालते हैं अल्लाह का नाम लेके, फिर मैंने इसको बजाना शुरू किया, इस पर मेहनत मैंने कहा कितनी भी लगेगी करेंगे, मैं सारी सारी रात इस पर लगा रहता था और सिर्फ सारे गामा पादानी, सारे गामा पादानी, सारे सानी दावा मांगा रहता, यही करता रहता था 1000 बारी 2000 बारी, ताकि ये कंट्रोल में आए। पहले अम्बाले के थे ना, जो अम्बाले के बड़े विद्वान हुए जो सारंगी नवाज, बड़े बड़े साबरी खान, हाँ, तो वो और मेरे पड़चाचा का पेचा पड़ गया। अच्छा। और मेरे चाचा बाबा ज्वाला सिंह जो ताऊस के महाराज पटियाला के उस गुरु थे, महंत गजा सिंह के उस्ताद थे और पुरानी परंपरा, तो पुरानी मंडलियां होती थी, एक अल्लाह नहीं जाता था, तो इनकी मंडली जा रही और आगे से मेरे चाचा की आ रही, तो उनमें से ना अंबाले वालों के किसी ने टांच लगा दी, ओ भाई जी आकी चक्की जानते, उनको नहीं मालूम था कि बाबा ज्वाला सिंह है। तो बाबा ज्वाला सिंह कहने लगे ए जो तू चक्के आया था खसम है। तो बड़े साबरी खान साहब कह लेंगे अच्छा अगर खसम है तो आओ फिर मेल करा दे। सारे पंजाबी मतलब खड़ पंजाबी, और वहीं पे दरिया बिछ गई। और वो बात जो इस सारंगी की है कि जो तुमने डबल के ताउस का देखो कितना इससे डबल पूरा उसका है, और वही ताने जो सारंगी पे जा रही है वही राग चल रहा है, वो कहने लगे मान गए खसम है। वाह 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 के वो जो वही तान का झपट मारना ताउस पे उसी रफ्तार पे, वो रफ्तार अब देखो ना वीणा का साइज है वो, और गज का सबसे बड़ा साज। सो ये मैं बताना चाह रहा हूँ कि जो कमाल साबरी मियाँ के हाथ में जो साज है वो मजाक नहीं है कि बड़ा जो पर्दा हो, एक सुर से दूसरी सुर की दूरी है, और एक साज जैसे भाई अर्जुन सिंह तरंगड़ कहते थे कि अगर तबला बजाना है और पखावे बजानी है तो कहें कि जो पखावज है जोड़ी है वो नर विद्या है, और जो गत है गतकारी वो कोमल विद्या है। अगर आपको बजाना है जिसद के बजाओ, पर बराबर अगर 4 घंटे रियाज पखावज का है जोड़ी का है, 4 ही घंटे गत का चाहिए तो बजेगा, नहीं तो कहें नर विद्या जो है खा जाएगी गत को। ओ कंप्यूटर को मत हिलाओ, मत हिलाओ कंप्यूटर, किसी ने हिलाया? नहीं नहीं उसको मत हिलाइए। हाँ नहीं नहीं अच्छा अच्छा वो मेरे काम पे, हाँ मेरा अलग है। हाँ तो यानी कि अगर ज्यादा ऊपर हो गया कमाल, दिस इज गॉन अप, थोड़ा नीचे करोगे? हाँ अब ठीक है, हाँ दिस इज गुड। हाँ वो सारंगी नीचे से कट गई थी। तो भाव ये कि अगर कमाल साबरी अगर एक सारंगी जो छोटी बजा रहे हैं बड़ी बजा रहे हैं, ये मजाक नहीं है, सब कुछ बदल जाता है। एंड इफ यू डो नॉट स्पेंड इक्वल टाइम ऑन बोथ ऑफ देम यू कैन नॉट प्ले आइदर ऑफ देम। ये सिर्फ मैं हैंडीकैप बताना चाह रहा था कि जो तुम करने लगे हो, और मैं चाह रहा हूं कि जो तुमने इजाद किया है, जो तुमने जो देखा था, जो तुम्हारे वालिद कह रहे थे कि वो बजाओ, और उस सारंगी पे की जो पुरानी है
इससे पता लगता है क्रिएटिविटी क्या होती है, जो मुबारक चढ़ती है, जो बुजुर्ग कबूल करते हैं। ये नहीं कि आप क्या नया राग बना लो उसको जो मर्जी करना, उसके अंदर जगह बनाइए तो बड़े वाह कहते हैं, तो वो शाबाश कहते हैं। सुभान अल्लाह, इरशाद फरमाओ। तो ये मैंने भाई वो इस वक्त मुझे याद नहीं आ रही। हाँ, मतलब देखो सब पलटा पलट था, तो उंगलों का पैटर्न था, मुझे याद आ रहा है कि कुछ तुम सारंगी जब तुम्हारे को बचपन में ये जो छुटकू बैठा हुआ था, हाँ, 5 साल की उम्र में तुम्हें हाथ लगाया, जब तुम अब बच्चों को सिखा रहे हो तो वो कैसे शुरू कराते हो? शुरू में गज रखाते हो, हाथ रखाते हो? जी सबसे पहले गज का उसको साधना, गज का गज पकड़ के बताओ ना। हाँ, गज की जैसे ये ग्रिप कैसे होनी चाहिए, ये दो फिंगर, असल में गज जो गज की जो बनावट है, जो गज बना होता है, वो 3 मेन डिवाइसेस होती हैं इसमें। एक तो ये स्टिक ऑफ वुड, लकड़ी की एक छड़ी जो कि इसकी मेजरमेंट ली जाती है प्रॉपरली कि कैसे इसको बनाया जाएगा, ये सरंगी मेकर्स ही बनाते हैं। और एक ब्लॉक ऑफ वुड होता है जो इन तीनों चीज़ों को बांधता है, जिसके ज़रिए तो यहाँ से ये बंधा होता है बड़े स्ट्रॉन्ग थ्रेड के साथ। ये बड़ा धागा, ये गज भी पुराना लग रहा है, ये किनका गज है? बड़ा पुराना है ये, मुझे एक्चुअली आपको मैं बताता हूँ, ये गज मुझे सुल्तान साहब ने दिया था। अरे वाह, अच्छा। जब मैंने उनके साथ एक जुगलबंदी यहाँ बजाई थी तो उसके बाद उन्होंने मुझे ये गिफ्ट किया था। मतलब तुमने, मतलब उन्होंने दिया था कि तुमने छीन लिया था? नहीं, खास साहब ने मुझे ये कहा था कि ये, क्योंकि वो पापा जी को उस्ताद मानते थे और तुम तो जिद करते थे ना उनसे। ये गज उन्होंने मुझे, बहुत ही अच्छा। इसका जो जो फ्रॉग है उसकी जो बंतर है, जो गाइड है, थोड़ा थोड़ा लेफ्ट को थोड़ा आगे लाना और थोड़ा और आगे लाना, नहीं थोड़ा इस तरफ अपने लेफ्ट को, थोड़ा ज्यादा हो गया, नहीं ज्यादा हो गया, अच्छा ये हिस्सा थोड़ा और लेफ्ट, थोड़ा और राइट, और राइट, और राइट, थोड़ा सा और, अब थोड़ा घुमाना सामने की तरफ, मेरी तरफ, ये बात, ये जो सफेद तुमने क्या कागज डाला हुआ बीच में, ये अभी थोड़ा सा इसका ढीला हो गया था। अच्छा तो अच्छा अच्छा, मैंने सोचा ये बना हुआ है, मैं तो बड़ा आशिक हो गया कि क्या बात है। देख लो तुम्हारा जुगाड़ पकड़ा गया।
नहीं, मैंने सोचा वो हाथी दांत का ही शायद बना या कुछ हड्डी का बना हुआ है, मैंने दूर से ऐसा लगा था। हाँ वो तो पीछे तो है ही वो। हाँ बिल्कुल। हाँ अच्छा, ये उनका उनका उनकी बख्शिश है, ये क्या बात है। और इसके ऊपर तुम अभी बाल जो लगाते हो, घोड़े के लगाते हो नायलॉन लगाते हो? नहीं, घोड़े के बाल, घोड़े के, और जो घोड़े के दुम के बाल है वो इसमें लगे हुए हैं। और इसको पकड़ने का तरीका यही है कि आप दो उंगलियां जो है वो ब्लॉक ऑफ वुड के अंदर होती हैं, दो लकड़ी को पकड़ती हैं ऐसे, और अंगूठा क्रॉस द स्टिक लाइक दिस। अच्छा, मतलब पूंछ के लगाते हो बाल तुम, इसीलिए तुम कभी मेरे पास नहीं आए मेरे बाल मांगने। मेरे पास मेरी पूंछ के बाल नहीं है। बाकी तो बहुत है। अभी तो घोड़े के बाल ही काम कर रहे हैं। और उससे अच्छा काम चल रहा है। तो जब इसको स्लाइड करते हैं, अक्सर देखेंगे आप सारंगी पे तीनों स्ट्रिंग, ये जो मेन गट स्ट्रिंग होते हैं ये गट के बने होते हैं, लेकिन मैंने तीसरा तार जो है ये थोड़ा चेलो का इस्तेमाल करता हूँ मैं। चेलो वाले भी तो गट स्ट्रिंग ही यूज करते हैं ना? कौन? चेलो। चलो मेटल का गट स्ट्रिंग होता है, लेकिन आजकल आजकल मेटल वाला यूज कर रहे हैं। हाँ, क्योंकि पाब्लो कसाल्स जो बजाते, पाब्लो कसाल्स बजाते थे वो गट स्ट्रिंग था। पाब्लो कसाल्स बजाते गट स्ट्रिंग। हाँ हाँ, गट स्ट्रिंग। और तो ये इसमें थ्री मेन ऑक्टेव्स होते हैं। ये मेन इसमें ऑक्टिव होते हैं जिसपे आप सारंगी बजाते हैं। बाकी ये सिंपेथेटिक स्ट्रिंग्स हैं स्टील के, और ये जो पार्ट है ये साउंड बॉक्स है जहाँ से आवाज ट्रैवल करती है, और ये कवर्ड होता है गोट स्किन के। इसको साउंड बॉक्स से मतलब अपने भाषा में बताओ ना, क्या नाम था इनका? इसका तुम्बा नाम है, इसको तुम्बा है, फीट बोलते हैं। क्योंकि देखिए आप सारंगी की बनावट भी देखेंगे तो इंसानी बॉडी की काफी नजदीक होती है। अगर तुम्हारे वालिद इंट्रोडक्शन दे रहे हो रहे ना, वो कहते कि ये देखो ये घोड़ी है, दिखाना ये घोड़ी, और फिर गज उठा के कहते कि ये उसके बाल हैं। इफ इट वाज हिम ही वुड हैव मेड दिस इंट्रोडक्शन। ये एक दो तीन चार पांच ब्रिजेस हैं जिसपे सारंगी के स्ट्रिंग रेस्ट करते हैं। और ये गोट की स्किन है जिससे ये मंडा जाता है, इसको ढका जाता है इसको यहाँ से। और जब हम सारंगी के किसी सुर पे हाथ रखना चाहते हैं, उंगली रखना चाहते हैं, तो सारंगी बजाने के लिए ये क्यूटिकल्स जो टॉप पार्ट्स ऑफ द फिंगर नेल्स हैं, यहाँ से सारंगी नाखून का ऊपरी जो नेल्स के ऊपरी हिस्सा होता है यहाँ से सारंगी बजती है। और इसको जब हम साइड वेज से, इसमें स्ट्रिंग अक्सर आप देखेंगे सितार वगैरह को वो टिप से बजाते हैं, लेकिन सारंगी एक हैज अ यूनिक टेक्निक ऑफ प्लेइंग कि इसको साइड वेज से आप तार को दबाते हैं और इसमें से आवाज निकलती है। दादरा बजाने का अंदाज जिसमें गज की कटिंग से उसके अल्फाजों को बयां किया जाता है, ये लग रहा है कि कोई गाना गाई रहा है, रहा है कोई गा रहा है। तो जब तक ये गज का कटाव ही है ना, गज के साजों में जैसे हम मैं ताऊस बजाता हूँ उसमें गज का कटाव और जो गज के खींच का गज की जो लंबाई है उसका सूत खींचना और उसका कटाव। मैं मनाती रही सैया
शाम जाने लगे मैं बुलाती रहे, मैं बुलाती रहे सैया रूठ गए, सैया रूठ गए मैं बुलाती रहे सैया रूठ गए। इस अंदाज से दादरे का इसके जो अल्फाज हैं उसको बयां किया जाता है कि लगे कि भाई साथ में संगत हो रही है, जैसे कि शोभा गुप्ता जी के साथ एक रिकॉर्डिंग है, मैं बजाया था उनके साथ, तो ये सब अंदाज मैंने उनके साथ बजाया तो, देवी जी के साथ। कल मेरी मंजरी चतुर्वेदी से बात हो रही थी, तो वो तवायफों का जो सिलसिला था, बाइयों का सिलसिला था, जो कोठे का जो संगीत था, तो सारंगी जो नवाज रहे हैं उन्होंने तो न जाने कितनी तालीम दी है और आप संगत की है, कुछ चीजें बताते थे, कुछ याद आ रही है चीजें, कुछ कुछ अगर ये सारी चीजें जैसे नथन यान हाय राम बड़ा दुख देना नथन, तो ये जो अल्फाजों का निकालना है कि जब तक आप उनके साथ बजाएंगे नहीं आएगी, जैसे तबले पे भी, जब तक आप तबले पे संगत उनके साथ नहीं करेंगे आप इस, क्योंकि इसका इसकी अकम्पनीमेंट का तरीका बिल्कुल अलग है तबले पे सारंगी पे, और इसको बजाने का बिल्कुल तरीका अलग है, हर आदमी का इसका काम नहीं है, हर तबलिया इसको बजा नहीं सकता, हर सारंगिया इसको नहीं बजा सकता इस अंदाज में। ये गायकी ऐसी है कि जो ख्याल से बिल्कुल अलग अंदाज की गायकी है, उमरी से अलग अंदाज की गायकी, ये दादरा है या रसिया बोल दीजिए या ऐसी ऐसी अंदाज के जिससे सारंगी अपने आप में कहे कि मैं ये बज रही हूँ या ये बजा, और उसमें उंगलियों के साथ साथ गज की कटिंग भी चलती है। फॉर इंस्टेंस कजरी ले लेते हैं जो राग तिलक कम होते हैं, ये एक कजरी का अंदाज मैंने पेश करने की कोशिश की, किस तरह से गज की कटिंग की जाती है इस पे, और कुछ ऐसे पलटे होते हैं जिससे गज तैयार होता है, जैसे ये तो
गस की तान हो रही है, गस गट्टा मिला के जाती है। सिग्नल चला गया था इसमें, एक बार इसको डेमोंस्ट्रेट फिर से कर दें, बीच में काफी ऑडिबल नहीं था ये वाला, ये एग्जांपल। तो मैं आपको गस की और गस गट्टे की तान सुनाता हूँ, खाली गट्टे की भी तान सुनाता, खाली गट्टे की तान चली। तो इसको गस गट्टे की तान कहा जाएगा। और कौन सी ताने जो होती हैं सारंगी में? छूट की बड़ी छंद आपने शुरू किया, उसकी डेवलपमेंट कैसे होनी चाहिए, कैसे तीन चार सुरों के आपने कॉम्बिनेशन बनाना है। जैसे मैं मारू भी आगमी आपको सुनाता हूँ, पमा गामा बादा पमा गामा बादा मापा, ये शुरू किया आपने। अच्छा तो सारंगी में कैसे उंगलियों की तकरार हो रही है, क्योंकि कभी कभी भी होता है जो अक्सर पंचम की और मध्यम की उंगली है, ये इसमें पहली उंगली लगती है, तो किस तरह से उसका डेवलपमेंट होना चाहिए और कैसे वो चेंज होगी, उसकी रियाजत अलग से होती है। कि मध्यम पे जो 30 बीच की उंगली लग रही है वो पहली उंगली से आप उसकी अदायगी कर रहे हैं, और उसको पता नहीं लग रहा कि वो पहली उंगली से अदायगी हो रही है। ये खास टेक्निक है, ये जो उस्ताद साबरी खान साहब ने डेवलप की, ये उनकी अपनी अच्छा। इजाद की भी टेक्निक। देखिए दूसरी उंगली भी लग रही है मध्यम पे, लेकिन एक जगह आके ऐसी फंसती है ये दूसरी उंगली की, वो उसमें पहली उंगली आपको इस्तेमाल करेंगे, जब तक उसको पहली उंगली नहीं इस्तेमाल करेंगे वो तान नहीं निकलेगी। ऐसी डेवलप की थी उन्होंने। यहां तक दूसरी उंगली लग रही है, यहां पहली उंगली लगनी शुरू हुई है। देखिए सुभान अल्लाह, यहां पहली उंगली से वो उसकी मध्यम की अदायगी हो रही है। Thank you.
तो ये इसकी कुछ बारीकियां भी हमने कोशिश करी उसकी बयान करने की। बिल्कुल, तो बाकी तो बहुत हाँ, इसमें मैंने लास्ट सब्जेक्ट लास्ट ईयर मैंने एक पर्चा लिखा था जिसमें राजेश बहादुर हुए हैं उस्ताद मुंदू खां साहब के साथ उनका संबंध रहा, तो मैंने अपने पेपर में वो लिखा है जिसमें मैं कोट कर रहा हूँ। राउटलेज का जो पेपर है मेरा, मेमोरी एंड पेडागॉजी ऑफ गुरबानी संगीत एंड ऑटो एथनोग्राफिक उदासी, पन्ना 45 पे है। अलंकार यूज बाय सारंगी माइस्त्रो उस्ताद मुंदू खां। तो मैं कोट कर रहा हूँ अपना पेपर के, इन लाइट ऑफ द प्रीवियस डिस्कशन इट इज एप्रोप्रिएट हियर टू मेंशन द 15 काइंड्स ऑफ तानाज यूज्ड बाय बुंदू खां ऑफ दिल्ली घराना। आई वुड आल्सो लाइक टू रिट्रीट दैट इवन हफीज खां आल्सो यूज द टर्म्स अलाप दिया ताना फॉर द अलंकार एज यूज्ड इन हिज फैमिली ट्रेडिशन। तलवंडी वाले बुंदू खां, तलवंडी वाले हाँ, मिला था पाकिस्तान। बिल्कुल हाँ, तो मैं उनसे काफी मेरी रिसर्च रही है, मैं उनसे सीखा हूँ, मैं पुराने उनके सिलसिला जाके देखा है उनका। बुंदू खान्स तान्स वर शेयर्ड बाय हिज डिसाइपल राजेश बहादुर इन एन ऑल इंडिया रेडियो एयर ट्रिब्यूट आफ्टर हिज डेथ इन 1955। दिस इज ऑल्सो टू डेमोन्स्ट्रेट दैट एट टाइम्स ए माइस्ट्रो वुड इम्प्रोवाइज एंड क्रिएट न्यू क्लासेस ऑफ म्यूजिकल पैटर्न्स और पैसेजेस एंड नेम देम। जैसा कि अभी आपने देखा कि उस्ताद साबरी खान का अपना बनाया हुआ एक पैटर्न, इसका नाम दिया था उन्होंने कोई नाम तो नहीं दिया उन्होंने कोई इसका नाम दिया नहीं, था नहीं, नहीं। वैसे बस पैटर्न है ना, हाँ ठीक है। तो वो जो उदाहरण जो मैं लिख रहा हूँ वो कौन से गुलझट्टे की तान हाँ, तो गुल या उलझट्टा या गुलझट्टा उलझट्टा बलदार ठीक है, क्योंकि पुराना गुलझट्टा उसमें है। दीज न्यू नेम्स मैं जारी रख रहा हूँ। दीज नेम्स वुड ओनली बी नोन टू द माइस्ट्रो और टू देयर डिसाइपल्स। कई बार सिर्फ जैसे उलझट्टा है तो उन्हीं को या उनके शागिर्दों को पता होगा, नहीं तो दूसरा बंदा नकल मार लेगा पर वो नहीं होता है। तो 15 जो उन्होंने दिए हैं, एक है जिसका तुमने भी जिक्र किया, ने सपाट का जिक्र किया, हाँ कहो। अक्सर क्या होता है कि जब बजा रहे हैं तो उस वक्त समझ नहीं आता, लेकिन जब वो उसको एक्सप्लेन करते हैं कि बेटा ये देखो ये चीज ऐसे निकल रही है, तब हम हमारे दिमाग में उस वक्त उनका मूड कैसा है, वो अपने उनके मूड पे डिपेंड करता था। हम पूछते भी डरते थे उनसे कि ये कैसे क्या है, तो जब उनका मूड हो रहा है तो वो अपने आप ही उसको उसकी व्याख्या उसकी वजाहत करके हमें बता देंगे कि बेटा इसको ऐसे की अदायगी ऐसी होनी चाहिए, या हमारे हाथ से नहीं निकल रही तो वो उसको करके दिखा देते थे, या उस वक्त उनका मूड नहीं है तो मैं बाद में रात को बैठूंगा तुम्हारे साथ, तो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा तुझे कैसे निकलेगी। तो मैं सोच रहा हूँ कि ये जो 15 उन्होंने जिक्र में उनका आगे मैं दिखा रहा हूँ कि पहला है छूट की तान। छूट की तार अगर आप साथ साथ डेमोन्स्ट्रेट भी करते जाएं तो जो शिक्षार्थी हैं जो यंग रिसर्चर्स हैं उनको पता लगेगा कि ये क्या सिलसिला है। छूट में हमने सपाट मिला कर आ गए, ये छूट के साथ हमने सपाट मिलाई, जैसे छूट जा रही है ये दो सप्तक की तान हुई, अब इसमें तीसरे सप्तक ऐड करेंगे। और दूसरा हाँ, मैं वो कह रहा पहला छूट, फिर दूसरा सपाट का, प्योर सपाट का भी मैं 15 गिनूंगा। सो सपाट प्योर का विदाउट द छूट उसका भी एक प्रमाण विदाउट। इसमें कोई बल नहीं है, सीधी सपाट है जिसमें कोई बंद नहीं लग रहा है। तीसरा है गमक,
गमक में जो सिंपल गमक शुरू करते हैं, कमाल सिग्नल, कमाल सिग्नल टूट गया था, फिर से शुरू करें गमक का, सिग्नल चला गया था, मैं सुना नहीं कुछ भी। हमने गमक का बता रहे थे, हाँ गमक बता रहे थे, गमक जो सारंगी पे सबसे सिंपल गमक है, उसका तरीका सबसे पहले ये है कि आप पहले उसे गस से बजाएं, ये खाली गस से बज रही है, टू गेट द नोट राइट, फिर उसमें सिग्नल जा रहा है, लेट मी कमाल रुक जाओ, लेट मी ट्राई टू गेट द सिग्नल बैक, मैं वाईफाई चेंज करने लगा हूँ अपना, मैं देख रहा हूँ कहीं मेरी तरफ से तो नहीं है, मुझे दो मिनट दें। I'm back now. You're back. Yes. मेरी आवाज आ रही है? मेरी आवाज आ रही है? कमाल मेरी आवाज आ रही है? कनेक्शन हो रहा है। मेरी आवाज आ रही है? जी जी, can you hear me? हाँ, I can hear you now. आपके यहाँ कोई सिग्नल यूज तो नहीं कर रहे ना, जैसे मैंने सबको कह देंगे कि कोई यूज ना करे सिग्नल। कोई यूज नहीं कर रहा। अच्छा ठीक है, लेट्स ट्राई दिस सिग्नल नाउ, दिस इज डिफरेंट देन बिफोर। रुक करते हैं कि गमक की बता रहे थे तुम, सिग्नल बहुत खराब है, एक मिनट रुक जाओ, मैं फिर से वापस कंट्रोल करने के, एक मिनट रुक जाओ कमाल, दिस इज अ वेरी बैड सिग्नल एट माय एंड, आई डोंट नो व्हाट्स रॉन्ग, बट लेट मी ट्राई टू गो बैक टू वेयर आई वाज बिफोर। Let us see. हाँ ये ठीक रहेगा सिग्नल, दिस इज बेटर देन बिफोर। हाँ एक बार मैं तुम्हें फिर से डायल कर रहा हूँ, लेट्स ट्राई टू रीडायल स्काइप, जब इसको कंप्यूटर को हिलाना मत, सिर्फ एक्सेप्ट करना, मैं फिर से डायल कर रहा हूँ तुम्हें। आगे या Yes. गमक पे थे हम। हाँ, तो गमक पे जो सबसे बेसिक गमक होती है, उसके लिए सबसे पहले हमें जो नोट, जिस नोट की हम गमक बजाएंगे, तो उस पे थोड़ा सा हमें कंट्रोल करने के लिए, उसको राइट करने के लिए गस का सिर्फ हमें इस्तेमाल ज्यादा करना है। उसके बाद ये
खाली अभी गट्टे की खमक चल रही है और सिर्फ गस का प्रेशर चेंज हो रहा है। गट्टा और गस दोनों मिला के और फिर चौथा बुद्धू खान साहब लिख रहे हैं गिटकड़ी की तान जो चौथी गिटकड़ी की तान वो जो हाथ से आप बाद में फिर गमक बन जाती है। तो गिटकड़ी यानी गुट की गुट हुआ ना, हाथ का गुट जो है गट के साथ जो गिटकड़ी लग रही है इसमें फंदा लग रहा है सारंगी की और लेफ्ट से आप उसको उसकी जैसे ही आपको मैंने दिखाया ना अब उसको स्पीड में जाके और फास्ट हो जाए बिल्कुल। हाँ और लुचाओ, हाँ अगला है लुचाओ और घुलाओ, लुचाओ घुलाओ और बहलावे की तान। लुचाओ बहलावे को कहते हैं, ये बहलावे कैसे ना दा, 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 दा। तो अंदाज एक जो बड़ा मशहूर था वो जो एक उंगलियों के अंदाज से वो एक ही सुर पे तीनों उंगलियां लग रही हैं खान साहब का ये खास अंदाज था कि तीनों उंगलियों के साथ एक ही सुर में। तो ये उनका काफी अपने साकर खां मांगनियार उनकी भी यादें दिला रहा है मेरे को पुराने जो कमाईचे के ऊपर वो अंग बड़े कमाल के अंग हैं गज के है ना। और इसी तरह बाकी जो लुचाओ घुलाओ चरखी फिरकी गुलझट्टी ये कुछ ताने हैं गुलझट्टी घुलाओ रुचाओ घुलाओ फिर चरखी फिरकी गुलझट्टी कलगी लपेट समेट जमजमा गोरख धंधा और गद्दा धमक्का ये 15 ताने जो बुद्धू खान ने उनके जो राजेश बहादुर ने उनकी 1955 में उनकी शान में जो एक ऑल इंडिया रेडियो ने किया था तो मैं चाह रहा था बताने के लिए ताकि शिक्षार्थियों को पता लगे कि कितना चिंतन है कि सारंगी सिर्फ यूं ही नहीं इसके अंदर काफ़ी डिटेल्स हैं और है ना। हाँ और हमारे पास कम है इसके लिए थोड़ा सारा दिन चाहिए बैठ के बिल्कुल। हाँ वो तो करते रहेंगे ऐसी बात नहीं। और इसमें अगर हम देखें रियाजत की बात जब तुम वापस चले वो 5 साल की उम्र में जब तुम कर रहे थे तो गज में शुरू में तुमने बता रहे थे कि पहले गज रखते हैं कि गज का गज को साथ उसके डिटेल्स में हम चले गए बात भैरव कि भाई पहली अंदाज पहली से फिर मध्यम पंचम दूसरी उंगली से धानी सा तीसरी उंगली से इसका ये मेन कंट्रोल रहता है पहले शुरू का कंट्रोल उंगली पे आए फिर उसके बाद पलटे बताए जाएं कि भाई पलटे किस तरह से इसमें बजेंगे ताकि बच्चे को उसकी पलटों की आदत हो शुरू की आदत हो वो करके दिखाएं जैसे बच्चों को अगर आप एग्जांपल के तौर पे उंगलियों का बर्ताव ये बेसिक की सरगम है जो पहले सारंगी पे सिखानी होती है उसके बाद पलटे
सारे उंगलियों की पलटे हैं जिससे उंगलियां तैयार होती हैं और सुर हाथ में आता है, ग्रिफ्ट बढ़ती है सुर की, ग्रिप अच्छी होती है। तो ये शुरू में बच्चे को यही रियाजत होती है, इसकी रियाज करना होता है। फिर उसके बाद राग दारी बंदिश कैसे निकलनी है, जैसे बंदिश आपको सबसे पहले जो बंदिश होती है वो सुरों की बंदिश होती है, सरगम की बंदिश। तो ये सरगम की बंदिश पहले बताई जाती है ताकि उसे गज और गट्टा और सुर दोनों तैयार हो, ताकि उसको सुर पे भी कमांड हो और कमानी पे भी कमांड हो, गज पे भी कमांड। और कितनी बंदिशें एग्जिस्ट करती हैं अभी, जो सुरों की बंदिशें हैं, सारंगी भी जो तालीम दी जाती है, कितने रागों में कितनी बंदिशें अभी बची हुई हैं? क्योंकि बहुत समान तो भैरव में है, हमाज में है, यमन में है, यमन कल्याण में है, बहुत रागों में है, पुरिया धनाश्री में है, पूरिया में है, बड़ी जरूरी है ये। और उसके बाद मेन बंदिश जैसे गायकी की, और इसमें एक मिनट, इन सरगमों में कोई ऐसी भी है इसमें सब में अस्थाई अंतर है या उससे बड़ी भी है कोई बंदिश है? अस्थाई अंतर है ज्यादातर। कोई है जो जिसमें चारों तुक हो या ध्रुपद के जैसे चार तुक हो, सिर्फ अस्थाई अंतर है ज्यादा इनमें, ज्यादा मतलब है ही इनमें या एग्जिस्ट करता है कुछ और? ज्यादातर तो अस्थाई अंतर। कोई ऐसी है जो अस्थाई अंतर से ज्यादा है जिसमें कुछ याद आ रही है? संचाई अभोग भी आ गया। हाँ, सिर्फ सरगम जो हो, कोई ऐसी थी क्या? वो कुछ एक आध राग में मुझे याद नहीं आ रही अभी, लेकिन मुझे मैंने सीखी थी। अच्छा, क्योंकि हमारे यहाँ जो हमारे टीके होते हैं वो सरगमों के, उसमें वो पुराने जो टीकों का सिलसिला है हमारे यहाँ, मेरे पास लिखी भी है वो एक्चुअली, मैंने अच्छा ढूंढना पड़ेगा, ढूंढना जरा, मैं देखना चाहूंगा उसको कि कैसे, कभी जब मिले तो मुझे बताना, लव टू निकालूंगा। हाँ, जैसे हमारे जैसे परज राग में है वो, राग परज में। अच्छा, परज में है। अच्छा, तो ये तो हो गया। अब तुम बता रहे थे बंदिशों की फिर तालीम होती है सरगमों के बाद, बंदिशों के बाद आपने गायकी की बंदिश, जो मैंने बचपन में यमन सीखा, तो यमन में, फिर उसके बाद यमन कल्याण में,
कोमल मध्यम का कैसे फर्क आता, कैसे उसको अदा करना है बंदिश को, वो सीखा। फिर मुल्तानी की एक बंदिश है नैनन में, वो सब आपको पता ही है। नहीं मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम, सुना दो। अच्छा अच्छा क्या बात, मुल्तानी करी। फिर भैरव की अल्लाह अल्लाह, और भैरव में एक ध्रुपद भी है जो बिना सुनाओ ना, सुनाओ, बड़ा अच्छा चल रहा है, इसका अंतरा कैसे जाता है? बड़ी क्या बात है। एक वो बंदिश अल्लाह अल्लाह की, और इसके सुर, इसके ताने, इसके आहिस्ता आहिस्ता डेवलप किया इसको। अच्छा। फिर इसके करीब का राग नंद भैरव, उसकी तालीम हुई। अच्छा। रिखब अगर चेंज कर देंगे भैरव में तीवर रिखब, तो उसकी प्रैक्टिस शुरू की। फिर अहिर भैरव, तो ये सारे तालीमात होती रही, चलती रही, अभी भी सीख रहे हैं, जिससे जो मिलता है ले लेते हैं। कोशिश यही रहती है कि और जो एक तो जो दादरे का और चैती का तुमने उदाहरण दिया, सो अलग अलग जो जॉनर हैं, गायन शैलियां हैं, उनकी कब जाकर तालीम तुम्हें जिक्र की गई?
एक तो हो गया कि जैसे शुरू में गज का हुआ, हाथ का हुआ, दोनों की पलट फेर हुआ। पहला मैंने भैरव दादरा सीखा था, वो भी सुनाता हूँ आपको। हाँ, ये कब जाके सीखा था, मतलब कितने कितनी देर बाद जी सॉरी, ये कब जाके सीखा ये वाला, मतलब ये मैंने मेरे ख्याल जब मुझे इसकी तालीम हो गई भैरव की, फिर अच्छा उसके मुझे बाद। गया कि भैरव में शुरू में एक भैरव में अक्सर आप भैरव में दादरा नहीं सुनेंगे, लेकिन इसकी तालीम हुई थी मुझे। फिर एक हाँ, इसका सिग्नल चला गया था, अंतरा सुना नहीं। अंतरा एक बार फिर सुना देना, इरशाद फरमाना। अच्छा रागों की ही मुझे तालीम हुई। ठुमरी दादरा का अंश जो आया ना स्टेज, वो काफी लेट अच्छा मुझे बताया गया कि क्योंकि ठुमरी और दादरा एक्सप्रेशन होते हैं बहुत, वो जब तक अंदर अंदर भाव नहीं आएगा आपके, उसकी अदायगी सही नहीं होगी। तो पहले रागों की तालीम हुई अच्छी तरह, उसके बाद मुझे फिर मिश्र पीलू की ठुमरी मतलब गई। मतलब इंतजार किया गया कि जब लड़के को पता लगे इश्क क्या होता है, दिल टूटना क्या होता है, ये जब तक अलामा क्या होता है, शिकायत क्या होती है, जब तक ये पता ना लगे, ये जब तक सिर्फ डांट और प्यार ही है, उसमें क्या ठुमरी कहेगा, क्या पीलू कहेगा, क्या माज गाएगा, उसकी अदायगी नहीं होगी। सो कब कब तुम्हारे वालिद साहब ने समझा कि अब तुम्हें ये सिखाया जाए? उनको कब पता लगा कि लड़के का दिल टूटा है, अब इसको अब राग अब इसको कहें कि ठुमरी कहे अंदर से तकलीफ वाले दुख वाले। तो वो वक्त के साथ जैसे जैसे बड़े होते गए, फिर तालीम मिलती रही, मुश्किल और तरीन रागों की तालीम हुई। तो भाई मैं समझता हूँ कि ऐसा नॉलेजेबल सारंगी प्लेयर जिसको हर रंग से मुझे उन्होंने सबसे पहले अच्छी नींव डाली, फिर उस पर मतलब तालीम मिलती रही, ऐसा भी हुआ कि बंदिश समझ में नहीं आ रही तो गज जोर से मारा उन्होंने हाथ पे तो समझ में आ गई बंदिश। एक बार लाहौर में हम अलहमरा हॉल में बजा रहे थे तो मुझसे सरंगी नहीं मिल रही उसकी, कोई मुझे आज सही से नहीं आ रही, मैं सरंगी मिला रहा हूँ उसमें रात वाचस्पति में, तो निखार नहीं मिल रही देवत, तो वहीं पे उन्होंने हॉल में चिल्ला शुरू कर दिया, उन्होंने शोर मचा दे, अबे यार बड़ा बदबख्त है तू, वो माइक खुले हुए मैं मेरे आंसू आ गए, मैं उठ के फिर मेरे बड़े भाई तबले पे थे सर और कहे जाओ पहले मुंह धो के उसके जाना। लेकिन उसके बाद उनकी डांट से ही हुआ ये सरंगी फिर मिल गई, अल्लाह का करम ऐसा हुआ कि फिर मैंने ट्राई की दोबारा से, कह आप जरा ट्राई कर इसको, फिर मिली बजाया फिर, और बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ लाहौर में हमारा माशाल्लाह। और उनके साथ मेरी खुशनसीबी है कि उनके साथ बैठने का मुझे मौका मिला, उनकी दुआएँ लेने का, और हमेशा वो अगर मैं उनसे बचपन बचपन में तेज तैयारी की तान उनसे पहले चला गया तो वो डांट देते थे कि ये क्या कर रहा अभी, इससे पहले नहीं जाना कुछ भी, और जितना मैं बजाऊं बस उतना बजाना है, ताकि तरीका कार पता हो कि भाई उस्तादों के साथ कैसे बैठना है, गाने की संगत कैसे। इसी तरह मेरी हर वक्त तालीम हो रही है, उनके साथ बैठ के भी तालीम हो रही है, और घर में अगर किसी को कुछ मैंने वादा कर लिया है
तो उस वादे की फिक्र उनको ज्यादा होती थी कि आप सुबह उठिए उस काम को करके आओ पहले जिससे तुमने बोली है ये बात, तो वो वादा खिलाफी नहीं होनी चाहिए। तो ही वॉज वेरी कमिटेड पर्सन इन हिज लाइफ, मतलब ओवरऑल वो एक अच्छे संगीतकारी नहीं थे, एक बहुत ही ग्रेट ह्यूमन बीइंग, इंसानियत उनके अंदर इतनी थी मैं आपको बता नहीं सकता। कोई आ गया है तो फिर वो खाली हाथ नहीं जाएगा, उसको कुछ ना कुछ उसकी खिदमत करेंगे वो, और ये चीज एंड तक रही उनके अंदर। अच्छा। सिखाते रहे, म्यूजिक में रहे, और हाथ उनका हमेशा ऐसे रहा, और हमेशा उन्होंने लोगों को दे के उन्हें खुशी मिलती थी, चाहे वो संगीत की तालीम हो, चाहे वो हर उनका कोई कोई मसला हो उसमें किस तरह उनकी हेल्प करनी है, ये उनके अंदर आदत, और इसलिए उनको इतना माशाल्लाह महारत, इतना बड़ा आदमी वो दुनिया के बने के अपने काम के भी और अपने फैमिली के भी, कुनबे के भी और घराने के भी, घराने में भी उनसे बड़ा कोई नाम नहीं हुआ अभी आज तक। और उनको फख्रे खानदान, फख्रे अपना घराना कहते थे, और ऐसे इंसान के न सिर्फ जिन्होंने अपने लिए किया, पूरी फैमिली के लिए, पूरे खानदान के लिए, आज कितने ऐसे घर हैं, कितनी अच्छी फैमिलीज हैं जो दिल्ली में उनकी वजह से रह रही हैं, ऑल इंडिया रेडियो में उनकी जॉब्स लगाई उन्होंने, तो वो बहुत ही नेक आदमी, इसलिए आज वो ऐसा दरख्त है कि हर शाख में उनका एक, पूरी दुनिया में उन्होंने सबसे ज़्यादा सारंगी के स्टूडेंट्स तैयार किए, आप अमेरिका चले जाएँ, इंग्लैंड चले जाएँ, फ्रांस चले जाएँ, इटली चले जाएँ, किसी मुल्क में जाएंगे उनका कोई स्टूडेंट आपको मिलेगा। और वो पहले प्रोफेसर में थे जो वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर रहे, विजिटिंग प्रोफेसर, और भारत की आज़ादी के लिए ही वॉज वन ऑफ द म्यूजिशियंस हु प्लेड वंदे मातरम एट द पार्लियामेंट हाउस, ही वॉज अ फेवरेट म्यूजिशियन ऑफ पंडित जवाहरलाल नेहरू जी एंड जी सरदार वल्लभ भाई पटेल। जब बीमार पड़े तो उनको कहा गया कि आपको मीठे मीठे सांस सुनने चाहिए, क्योंकि ऐसी बीमारी थी उन्हें, तो डॉक्टर दवाई दे दे के भी शायद थक गए थे उन्हें, तो उनको बोला गया कि आप मीठे मीठे सांस सुने, तो ऑल इंडिया रेडियो में ये बोला गया जी सारंगी हमें चाहिए। डायरेक्टर जनरल जो उस वक्त के थे उन्होंने वाली साहब का नाम सजेस्ट किया, तो ही यूज्ड टू गो एंड प्ले। और उसके अलावा जब हमारे भारत को आज़ादी मिली तो वो अंदर पार्लियामेंट हाउस में सारे ऑल इंडिया रेडियो से म्यूजिशियंस गए थे, तो उसमें मेरे वाली साहब भी थे, जब लता जी ने वंदे मातरम, बिस्मिल्लाह खान साहब भी थे, मेरे वालिद साहब भी थे, तो वो सब ऐसी यादें हैं कि जब पहली बार जवाहरलाल नेहरू अवार्ड मिला उनको, सर यहूदी मैनुइन को जो ग्रेट वायलिनिस्ट थे अपने, तो उन्होंने इच्छा जाहिर की कि मैं इंडिया में सारंगी के साथ बजाना चाहता हूँ, तो उस वक्त भी मेरे वालिद साहब का ही नाम सजेस्ट किया गया, और वो पहला डुएट था जो वेस्टर्न वायलिन और सारंगी का था, ऑल इंडिया रेडियो में हुआ और फिर उसको ब्रॉडकास्ट भी किया गया। तो काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो उस वक्त की यादगार चीज़ें हैं ये, और वो बड़ा ज़बरदस्त काम उन्होंने अपने समय में किया, और एक छाप छोड़कर, और स्टूडेंट्स भी तैयार किए, बच्चों को भी देखा, फैमिली को भी देखा, ख़ानदान वालों को भी देखा, तो इट वॉज अ नेम टू टू रिमेम्बर्ड, यू नो, जब तक कि दुनिया है उनका नाम इसी तरह सुनहरी अल्फाज में रहेगा। ये हमारी खुशनसीबी है कि हम उनके शागिर्द भी हैं, और घराने में उनके उनके यहाँ जन्मे और उनसे तालीम ली। ऐसा सारंगी का उस्ताद होना बहुत मुश्किल है जिसे ये पता हो कि बच्चे को 15 दिन में कैसे तैयार करना है, और उसके बाद ज़िंदगी कैसे लगानी है कि ये कामयाब रहे और हर रंग में निकलता चला। ऐसी फाउंडेशन तो देते थे किसी उनके, भी ये नहीं कि शागिर्द कौन से हैं बड़े जो बजा रहे हैं या जिन्होंने अच्छा बजाया है हिंदुस्तान में या दुनिया में, कुछ नाम जैसे कि आप बताया है गुलाम साबिर जो उनके शागिर्द हैं, जिनके लड़के मुराद अली हैं, ये लोग, ये असल में सारंगी पापा जी से सीखे और उनके भांजे भी लगते हैं, इनकी ऑल इंडिया रेडियो में भी उन्होंने जॉब लगवाई, और एक उनके और शागिर्द थे शब्बीर हुसैन, ही वाज वन ऑफ द सीनियर स्टूडेंट्स ऑफ उस्ताद साबिर खान साहब, ही ब्रॉट हिम टू दिल्ली, बिकॉज उनकी जो मदर थी वो पापा की रिश्ते में बहन लगती थी, तो भांजे भी थे एक तरीके से, तो उनके लिए उन्होंने सब काफ़ी मेहनत की। और डैनियल एम न्यूमैन जो वाइस चांसलर है UCLA यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के, वो भी उनके शागिर्द थे, शागिर्द हैं माशाल्लाह। और निकोलस मैगरियल इंग्लैंड में,
जो सारंगी की सबसे पहले यूज टू कम एंड लर्न फ्रॉम हिम. इसके अलावा बहुत उनके ऐसे शागिर्द हैं जो शमिंदर पाल सिंह हैं पंजाब में, सारंगी बजा रहे हैं, बहुत मेहनत की है, घर पे रहते थे शमिंदर पाल सिंह ने, बहुत मेहनत की है. और मुझे बड़ा यू नो अभी कुछ दिन हुए वो उनका कोई इंटरव्यू मैंने देखा जिसमें वो उनके मतलब पता लगता है कि कितना मतलब साजों के बाबत भी डिस्क्रिमिनेशन है. जैसे पंजाब में कुछ सिख कहते हैं जी सारंगी तो मुसलमान साज है, उसने बड़ा झपट कर कहा. मुझे याद है पुरानी बात जब मैं मेरे साथ NCPA में मेरे साथ किया था शुभम गिल ने और सब ने किया था महात्मा गांधी की जयंती, तो मेरे साथ गए थे. वो कह रहे कि साज की कौन सी सुन्नत हुई है जो साज मुसलमान हो गया, ये भी क्या बात हुई. उसकी सेंस ऑफ ह्यूमर बड़ी कमाल की शमिंदर पाल की. वो भी बुरी टांच लगा के बात करता, मतलब साज के बारे में इतनी सेवा की है उसने भी और पंजाब में बहुत नाम लेवा है. खान साहब का बहुत ही फखर से और बहुत प्यार से नाम लेता है वो भी, और बड़ा उनका मतलब भक्ति उनके उनके अंदर जो उस्ताद की गुरु की भक्ति थी वो बहुत जबरदस्त मेरे वालिद साहब को मतलब ये के, और मेरे वालिद साहब के साथ उनका बड़ा प्रेम था और पापा जी भी उन्हें बहुत बड़ा बहुत प्रेम करते थे. और मुझे जो सिखाया और उनको जो सिखाया उसमें कभी उन्होंने कोई फर्क नहीं किया. मुझे भी वही चीज़ सिखाई, उनको भी वही चीज़ सिखाई. अब आपकी किस्मत है आप उस चीज़ से क्या हासिल कर रहे हो, क्या आज से आप अंदर किस तरह की रूहानियत पैदा हो रही है, क्या इफेक्ट और क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है. जो मुझे सिखाया वो सारे शागिर्दों को उन्होंने सिखाया आपने, और आज उनके शागिर्द बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में, अल्बर्टा यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं अपना रेगुला कुरैशी जिन्होंने बुक लिखी म्यूजिशियंस लाइफ इन इंडिया, वो भी बड़ी मशहूर किताब है. और असाको इमाई जापान में उनकी एक प्रोफेसर थी, वो भी सारंगी सीखती थी काफ़ी, टोक्यो यूनिवर्सिटी में काफ़ी उनके स्टूडेंट्स हैं जो अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी में काम कर रहे हैं और अच्छे अच्छे उन्होंने काम कमाए अपनी अपनी फील्ड में. उन्होंने सबको साथ हमेशा ईमानदारी बरती और अच्छा काम सिखाया और अच्छी मेहनत की और अच्छा ही किया किसी के साथ, कभी उन्होंने किसी के साथ गलत नहीं किया. मैंने कहने का मतलब ये जिंदगी और सबसे ज़्यादा सारंगी वादक उन्होंने तैयार किए और आखिर दम तक सिखाते रहे, आखिर दम तक उन्होंने स्टूडेंट्स तैयार किए. अभी यंग स्टूडेंट्स में सभी लोग बजा रहे हैं, उनके जो काफ़ी अच्छे शागिर्द हैं हम हैं. नबील सबसे छोटा उनका शागिर्द था जो उनसे सीखता था, नबील खान मेरी बहन का लगता है, सुहेल बजा रहा है वो भी उनसे, मुझसे भी सीखे, लेकिन असली काम तो सब उन्हीं का है ना, हमारे पास भी सब उनका, उन्हीं का सब सबका है जो हम लोग कर पा रहे हैं. तो यंग लड़कों को भी उन्होंने हमेशा तैयार किया, ना सिर्फ घराने में बल्कि घराने के बाहर भी अपने शागिर्दों को उन्होंने जो आ गया फिर वो सीख के अच्छा गया, गाना भी सिखाया, जो गाना गा रहे हैं और अच्छा नाम कमा रहे हैं. कुछ ऐसा भी मामला है जो सिर्फ तुम्हें बताते थे और औरों को नहीं बताते थे? अगर मैं अकेला बैठा हूँ तो शायद किसी और को वो नहीं मिली, लेकिन जब सबके साथ बैठा हूँ तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि जो मुझे बता रहे हैं. मैं छेड़ रहा हूँ कि कुछ मामला ऐसा भी होता है जो घर में रखा जाता है. हाँ अक्सर, क्योंकि जब आप बैठे हैं अकेले तो आपके जहन में कोई सवाल आया आपने कि आप कभी डरते डरते कुछ पूछा तो वो उसको फिर अच्छी तरह बताते थे कि नहीं इसको ऐसे नहीं, इसको ऐसे, ये ऐसी चीज निकलेगी. जैसे हाथ से कोई मुर्गी निकालनी है, जैसे टान कप्तान की बंदिश है तो मेरे हाथ से नहीं निकल रही थी वो अडाने की बंदिश. अच्छा. तो उसको तीन तरीके से मुझे उन्होंने समझाया कि ये सारंगी में मुझे बजानी बहुत मुश्किल है वो. एक तरीका तो ये है और एक तरीका है और एक तरीका है. तान कब तान कहाँ गए जब उठते हैं. ये जब
मैं उनसे सवाल करता था तो ये है, उंगली का रखाव क्या है, गज की कटिंग कैसे है, तो जब तक वो गज की कटिंग समझ में नहीं आएगी तो वो अदायगी पूरी नहीं होगी। तो ये गज की कटिंग सीखने के लिए है कि कहाँ से गज कटेगा और ये कैसे निकलेगी, वो तो उस्ताद ही बता सकता है ना, मैं ही बताऊंगा अगर किसी को आगे किसी को सारंगी पे बंदी बजानी है, जब तक मुझे पता नहीं होगी तो मैं आगे उसको ट्रांसफर नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि ये उन बंदिशों में है जो सारंगी में बजाना मुश्किल है, और उन्होंने वो बजाई थी, सबके साथ काम किया हुआ था, ऐसी ऐसी कई बंदिशें उन्होंने मुझे बताई जो मैं अकेले मैम से जब मैं अकेला बैठा हूँ तो मैंने अगर डरते डरते सवाल कर दिया तो उनका मूड है कि जी रात को बताएंगे आराम से बैठे, अभी मुझे समझ नहीं आ रही, अभी पैर दबाओ बस, तो अभी पैर दबा रहे हैं तो पैर दबाते वक्त ही सवाल करते थे डरते रहते बाबा ये कैसे है, इस बंदिश का मिजाज क्या है, वो बता दिया उन्होंने, मूड बनाया अब कभी मैं रात को सरंगी लेके बैठना, क्योंकि वो कुछ चीज़ें होती थी उस वक्त समझ में नहीं आएगी जब तक साज हाथ में नहीं है, और जब साज हाथ में है उस वक्त वो अपना ईजी करके उसको समझा देते थे, क्योंकि ईजी तो बच जाएगा वो, लेकिन उसमें जब उलझट्टा डालना है, गमक डालनी है, क्योंकि इसमें गस का और गमक का दोनों का साथ काम हो रहा है, और उसकी कैसे अदायगी होगी, वो जब तक आपको उसकी तालीम सही नहीं होगी वो हास निकलेगी नहीं, ऐसी बहुत सी ऐसी बंदिशें हैं जब तक के वो उस्ताद बताएगा नहीं वो हास से, लेकिन आप सुन के कितनी कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ये डीप काम है, आप गहराई को अच्छी तरह समझते हैं कि वो गहराई, ये शास्त्रीय संगीत है ही गहरा काम, और जब तक अंदर उतरेंगे नहीं, ये समझ में ही जब आता है, ये खुली आंखों से समझ में नहीं आता है, इसके आंखें बंद करके दिखना शुरू होता है, ये ऐसा काम है, तो जब आंखें बंद करोगे तब इसकी नज़र आएगा कि यार ये, और जब वो नज़र आना शुरू होता है तो आंखें खोलने का मन नहीं करता, तो ये है असल में इसका इसकी सोच। तो उनके साथ जब बैठते थे तो डर डर के सवाल किया तो उन्होंने बता दिया, हो सकता है उस वक्त कोई और ना हो तो मुझे ही मिली वो चीज़, लेकिन जब अगर दूसरा आदमी बैठा है और मैं भी बैठा हूँ तो ऐसा कभी उन्होंने नहीं किया कि मेरे साथ या उसके साथ कोई गैरों का बर्ताव किया, अगर वो शागिर्द है तो वो भी बेटे के बराबर, उसको भी हर वो चीज़ बताई, वो मुर्की कैसे निकलेगी, वो अदायगी क्या होगी, ठुमरी बज रही है तो ठुमरी किस तरह से बजनी चाहिए, कजरी बज रही है, टप्पा बज रहा है तो वो किस तरह से उसकी अदायगी है, वो सब उन्होंने सबको बताया, इसलिए सब अपने अपनी जगहों में काम कर रहे हैं, अब कुछ ने उसमें मेहनत करी और ज़्यादा अच्छी तरह, और उनका नाम आता गया, दुआएं साथ में रहीं, ये तो ज़िंदगी है, काम करते रहना है बस, कंपटीशन। तुम्हारे यहाँ जैसे कई घरानों में देखा गया है कि लड़कियों को तालीम नहीं दी जाती है, तुम्हारे यहाँ भी मर्द ही हुए हैं जो फनकार हुए हैं सारे? नहीं, के ऐसा नहीं हुआ कि किसी बहन ने मेरे संगीत सिखाओ, ऐसा नहीं हुआ, उस्तादों के यहाँ, खास साहबों के यहाँ ऐसा होता नहीं था कि लड़कियाँ, मेरे ख्याल है पहले तो खाली हमारे यहाँ नहीं, हर घराने में मेरे ख्याल ऐसा होता था कि लड़कियाँ गाना बजाना नहीं करती थी। हाँ। तो सब जगह सब चीज़ चल रही है, तो अब सब लोग कर रहे हैं, लड़कियाँ भी कर रही हैं, उसको बुरा भी नहीं माना जा रहा, जैसे ज़माना चेंज हो रहा है उसको कोई मसला भी नहीं है, जैसे जैसे जमाने की जरूरत है। तो तुम्हारे घर में अगर कोई बच्ची सीखना चाहती है तो ये नहीं कि तुम मना करोगे उसको? नहीं नहीं, मेरे भाई की लड़की दोनों एक तबला बजा रही है, एक सारंगी सीखती है थोड़ा बहुत। अच्छा। उनको शौक है, जब तक शौक है सीख रही है, लेकिन उनको मना नहीं किया गया है। अच्छा। मेरे बड़े भाई सरवर भाई की लड़की पियानो बहुत अच्छा बजाती है, इंग्लैंड में रहती है, तो माशाल्लाह पियानो, अब तो सब ऐसा कुछ नहीं है कि किसी को मना कर रहे हैं। और दीप भाई आपके, और इसमें अगर हम जॉनर्स की बात करें, तुम ख्याल और ठुमरी और टप्पा, इनके टप्पों का भी अलग ज्ञान दिया गया, शिक्षा हुई उनको, याद थे टप्पे, याद थे काफी? वो बड़ा मुश्किल अंदाज है, उसका अलग हिसाब किताब है, उसमें कैसे तान निकलेगी, कैसे क्या होगा, उंगली कैसे चलेगी, गस पे कैसे, उसकी तालीम अलग है और वो ख्याल से और उससे बिल्कुल अलग है, उसमें भी टप्पा बजाने का अलग अंदाज है, टप ख्याल बजाने का अलग। दिखाओगे कुछ? याद आ रहा है वालिद साहब का कराया हुआ कोई टप्पा? कोई जी जी, थोड़ा अंदाज में आपको बताता हूँ।
अंदाज रहता है टप्पे का कि थोड़ा सा ब्रीफ मैंने इंट्रोडक्शन दिया कि किस तरह से टप्पे की अदायगी है, और क्योंकि ये एक ऐसा अंदाज है जिसमें कि आपको जो पंजाबी वर्ड टपना से आया है, टप्पा जंप छलांग लगाना, तो एक कैसे शुरू से एक दूसरे से आप यू टू कीप जंपिंग फ्रॉम वन नोट टू अनदर विदाउट टेकिंग एनी रेस्ट, अगर रेस्ट ले रहे हैं आप उस पर थोड़ा सा तो वो तो फिर ख्याल टप ख्याल हो गया वो, लेकिन जो असली टप्पा है उसमें आप रेस्ट नहीं ले सकते, उसमें आपकी उंगली बस चलती रहती है और चलते रहना उसका काम है टप्पे में, और 5-7 मिनट इससे ज़्यादा उसकी क्योंकि हाथ भर जाता है, गला उसमें भर जाता है। और कोई राग का मिजाज बन रहा है जाने से पहले अगर कुछ सुनाओ मैं आपको, दैट विल बी वंडरफुल। क्या सुनाओगे, क्या मिजाज बन रहा है? कमाल, कोई और खास बात कुछ बताना चाहो जाने से पहले? विल बी वेरी ग्रेटफुल बट थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग टाइम आउट, रियली बहुत बहुत शुक्रिया। इस बहाने आपके वालिद साहब को याद किया, तुमसे भी मुलाकात हुई, सब उन्हीं का है, और उनको याद करना भी हमारे लिए एक इबादत है। बेशक उनकी कॉन्ट्रीब्यूशन जैसे तुमने कहा बहुत देर तक याद रहेगी, और ऐसी देर कि कभी देर ना होगी, यानी कि वो याद रहेंगे कॉन्ट्रीब्यूशन। और वो मैंने तो सोचा था कि वीडियो तुमने जो भेजा था वो मुझे लगता है एड्रेस ईमेल वगैरह का कोई एड्रेस का होगा, वो अभी तक मुझे मेरे पास पहुंचा नहीं है, तो मैं अपने साथियों को बताना चाहूँगा कि हमने प्लान किया था मैंने और कमाल ने कि आप सबको उस्ताद साबरी खान साहब की कोई रिकॉर्डिंग सुनाए शुरू में, वो अभी तक मेरे पास ईमेल पहुंची नहीं है, तो अच्छा, आपको कोशिश करता हूँ, मैंने वी ट्रांसफर से भेजा। हाँ वो तुमने कहा था, लेकिन वो BHAIBALDEEP@gmail है वो, तो वो आया नहीं, तो मैं मेरे पास से चला गया, मैं शायद मैं अपने जीमेल अकाउंट से दोबारा भेजने की कोशिश करता हूँ आपको।
हाँ वहां से अच्छा कह रहा है, देयर वाज अ प्रॉब्लम, ऑफ समथिंग वेंट रॉन्ग, आई वाज अ सी। प्रॉब्लम सेंडिंग दैट। अच्छा ओके ठीक हाँ इसीलिए। हाँ चलो पता लग गया। है, मैं हाँ उसको दोबारा अब डजंट मैटर। हाँ जी अगर तो मेल से भेजता अभी, हूँ। हाँ अगर अभी आ जाए तो ठीक है, अदरवाइज आई विल सेंड इट, आई विल प्ले इट, वील प्ले इट अनदर टाइम। बट आपका जो वेबसाइट है यूट्यूब पे है ना आपका, जिसमें खान साहब की यूट्यूब पे तो रिकॉर्डिंग्स बहुत है, है जी, हाँ उनका कोई बहुत दोबारा है अपना यूट्यूब अकाउंट है? जी जी बिल्कुल है, कमाल साबरी @gmail786gmail.com, मेरा अच्छा कमाल साबरी के नाम से है यूट्यूब इज अकाउंट। देयर, सो योर फादर्स रिकॉर्डिंग्स आर देयर इन दैट? यस ऑफ कोर्स हाँ ठीक है। सो आई इनवाइट पीपल टू विजिट द साइट एंड ऑल्सो सब्सक्राइब इट। और बनवाते, एक सवाल आया था बड़ा अच्छा कि वो विक्रमजीत सिंह संधू का है कि वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। बहुत खूब जी। भाई साहब जी एक बेनती है कि सारंगी बनाउन वाले बारे भी जरूर पूछना जी, कि इन्होंने सारंगी कितों बनवाई। बहुत मेहरबानी होएगी जे उन्हों का पूरा नाम पता लग जाए, क्योंकि अजकल बहुत थोड़े जने ने जो सही ते वधिया सारंगी बनाते हैं। बहुत बहुत मेहरबानी। ये एक संधू साहब का सवाल है कि ये ऑफ कोर्स मैं बता दूं कि जो साज द इंस्ट्रूमेंट विच इज़ इन द हैंड्स ऑफ कमाल साबरी, इट इज़ हिज ग्रैंड फादर्स इंस्ट्रूमेंट। तो वो तो जी हम जी क्या बिल्कुल पूछेंगे कि किसने बनाया, हो सकता है याद भी ना हो, याद भी हो तो वो तो जनाब अब होंगे नहीं के बनाए। तो आजकल कौन तुम्हें पसंद है सारंगी, जिनसे तुम रेकमेंड करोगे कि बनवाएं? भाई, मेरे दोस्त हैं सर्वजीत, आरके मोहन जी के लड़के हैं, उनसे मैं काफी सारंगी पे काम कराया। ये सारंगी टूट गई थी तो मेरे टोर में एक बार पीछे से इसका निकल गया था तला, तो उन्होंने ठीक करके दी थी मुझे। और 19 से ज्यादा सर काम कराता हूँ, और एक और मेरे जानने वाले हैं आशीष कैनॉट प्लेस पे, उनसे भी सारंगी का काम करवा। और नई बनवाते हो कभी सारंगी? कौन बना रहा है नई सारंगी जो अच्छी बना रहा है कोई? नहीं मेरे ख्याल है, नहीं एक इरफान करके है यहाँ, जो पहले आके मोहन में काम करा था, अच्छा उसने खुद ने शुरू कर दिया है, तो अच्छा वो भी सारंगी बना रहा है, अच्छी बनाता है। तो हाँ मेरा एक शागिर्द है एजाज, वो उसको जानता है, तो मैं जो भी काम कराना मैंने होता है, सारंगी बनवानी वनवानी होती है, तो मैं फोन करता हूँ, एजाज मेरा सारा काम कराता है। अच्छा आउटसोर्स कर देते हो तो मैं आप जी जी तुम मुझे आप किसी को चाहिए सारंगी या बनवानी है, तो वो एजाज को मुझे फोन करें, या मैं हाँ फिर वी एजाज कैन, का हाँ बिल्कुल। सो यहाँ पे कमेंट भी डाल दें तो कमाल साबरी जो है वो आपके किसी की मेरा किसी ना किसी को ड्यूटी कर देंगे, लगा देंगे। हाँ ईमेल कर दें सारा, kamalsabri786@gmail.com पे, तो बिल्कुल उसमें मुझे आप ईमेल कर दें, मैं फिर आपको उस पर रिप्लाई करूंगा। ठीक है कमाल, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग टाइम आउट। बेस्ट शुक्रिया विशेस टू एवरी वन एंड आई होप टू सी यू सम टाइम सून। यस डेफिनेटली वी हैव टू गेट टुगेदर श्योरली, खुदा हाफिज। गॉड ब्लेस। फ्रेंड्स दिस इज माई कन्वर्सेशन विद उस्ताद कमाल साबरी। आई होप यू इंजॉयड दी कन्वर्सेशन। इट वॉज ऑफ कोर्स रिमेम्बरिंग हिज फादर उस्ताद साबरी खां। आई एंजॉयड अ वेरी क्लोज रिलेशनशिप। आई नेवर हैड अ चांस टू स्टडी, बट वी यूज टू चैट अ लॉट। वी वुड डिस्कस ऑन राग फॉर्म्स, बिकॉज ही वुड बी वेरी फॉन्ड ऑफ ओल्ड राग फॉर्म्स एंड ओल्ड कंपोजिशंस। ही वुड वॉन्ट टू हियर देम फ्रॉम मी, एंड वी वुड आई रिमेंबर मैनी वॉक्स इन चंडीगढ़ व्हेन ही यूज्ड टू कम इन द लेट 80s एंड वेरी अर्ली 90s। बिकॉज 93 ऑनवर्ड्स आई शिफ्टेड टू डेली। सो इन द अर्ली ईयर्स व्हेन आई वॉज इन डेली, आई वुड गो टू एशियड एंड वेरी स्टेड, एंड वी वुड गो आउट फॉर द वॉक विद इन द एशियन विलेज, एंड वी वुड टॉक अबाउट रागस एंड सो ऑन सो फोर्थ, एंड ही वुड बी वेरी फॉन्ड ऑफ माई इंस्ट्रूमेंट मेकिंग। सो आई मीन आई जस्ट नेवर कुड मेक वन सारंगी फॉर हिम। ही वॉन्टेड मी टू मेक, बट आई वॉज डूइंग टू मेनी थिंग्स एट द टाइम। बट आई वॉज वेरी ग्लैड दैट मी एंड कमाल साबरी गॉट टूगेदर टू रिमेंबर हिज इलस्ट्रियस फादर, हुज कॉन्ट्रीब्यूशन टू सारंगी इज लेजेंडरी, इज एक्स्ट्रॉर्डनरी। Of course, I have personally known also Pandit Ram Narayan, and we laugh a lot when we meet. We tease a lot. He speaks wonderful Punjabi as well. I had called him a couple of months back, but he was not feeling well at the time. And but whenever he is in a mood to face the camera and
because we don't want to disturb the elders, you know. I was in conversation with Professor S.R. Janki Raman's son, Ramji, and who's in Maryland area, Washington area, Washington D.C. So he, you know, Pandit S.R.J. is, Professor S.R.J. is 91, and even though he has new earphones, you know, the hearing aids, still there is a, they need calibration, still, you know, so it's not good to sort of technologically, you know, sort of handicap some of these grand elders who've contributed a lot. For example, if I were to call Professor S.R.J., he would say immediately yes. I mean, he, we love each other very much. And he's so fond of my work, and I'm such an admirer, and I love him. He's an extraordinary elder. He would never say no to me. But then I did not call him directly because I'm protective. So I called his son, which I don't need to. But I said, I need to ask you whether it is a good idea to speak to your dad and get him in a conversation. So I called him like 2 months back, couldn't pick up, or he never responded. Then I texted, he says, then he called me, but I was sleeping at the time. So today morning, finally, you know, he called back after I had called him yesterday and texted him. So things like that. There's so many elders, but they are very old now. And for conversations where at times because of the technology, technological handicaps, you know, the poor signal. Like today, see, I'm here, got 75 Mbps upload, download, still there's an issue. And I'm ending up using my mobile data. Imagine my Wi-Fi, which is, you know, expensive gadgets. They are not able to provide just because I'm one story away and so on and so forth. So hearing can be a problem. So I'm very sad that there are many elders whom I would want. And there are some who are not well. Pandit Somdat Battu, he's got a shatika issue, cannot sit proper. And so again, I'm protective. I don't want him to be uncomfortable in front of the camera. So I requested him, let's get your shatika sorted. Pandit Yashpal from Chandigarh, who's a darling elder of mine. He's always been so kind and so generous. You know, he's been so loving. He was not feeling very comfortable yet. So hopefully in the next days and weeks, whenever they are, sort of comfortable, I would love to converse with them in front of you, I mean with you in audience. But I hope this conversation about the Sarangi again sort of helps you understand what does it take to play an instrument well, in spite of hundreds of thousands of hours that you may have spent. Sometimes the bloom is not full yet. We need to support. We need to support artists. We need to encourage them. We need to inspire them. It's like somebody is trying to roast oneself on the sun and is roasting. Everything is roasting, but still you say, well, the roast is not enough yet. You need to roast further. So you need to, that's the conversation. So if Vidwan is made upon incessant roasting, you know, it's like madness in sort of frying yourself and measuring yourself to the most stringent of parameters that art was ever cursed with, if I may. It's very difficult to be a Vidwan, to become a Vidwan, to aspire to be a Vidwan. It's very difficult to even know that there is an idea called being a Vidwan. And what does it take to produce a Vidwan when a society churns and churns and churns, ridka mar mar ke, you know, ridka, centuries and centuries, then it suddenly pops up, one maestro pops up. And then we insult him or her. We don't honor them enough. You see, if we honor grand bearers, the bearers of our heritage, we are not honoring them, but we are honoring the prospective intent of youngsters who would then inspire to be like them.
if we insult Vidwans, we are indirectly telling the youngsters, don't be like them, because if you become grandmasters, you will only be subject to insults and disregard, you know. We need to be very sensitive as patrons of art, as government officials, as bureaucrats, as politicians, as corporate heads. We need to make sure that the funds that are by way of the constitutional provision that must go in the upkeep of the intangible heritage of your respective nations and states, it is not subverted, it's not siphoned off for corrupt means, for, you know, by way of corruption, that you don't eat that. That is your contribution to society, that you don't start your own schools, etc. But money should go out to the bearers of knowledge and the aspiring, you know, youngsters. If that cycle is created, come what may, you know, COVID-19, COVID-20, COVID-21, COVID-22, if that system has been working, that ecosystem is a healthy and organic one, people find a way to survive and concentrate on you know, perfecting their respective vocations. I think we need to think a lot. We need to reflect, and we need to look ourselves in the mirror that is neutral, that is not a pliable mirror, the mirror that lies for you, makes you look like the most handsome person, most beautiful person, the most generous person. No, the mirror that will expose your weeds only, the vices that you need to weed out. Many comments. Thank you so much for your comments. I see one last comment from actor Ramanjit Kaur. Says, by Baldeep Singh Ji, to preserve or restore proper making of instruments, is it possible that music masters like you make a collective of or find artisans who make instruments and guide them further to make good quality instruments? The kind of efforts that have been made to preserve handicrafts and textile artisans. Well, yes. something like that needs to be done. Like I tried at the Kila Sarai, my tools, which are worth 79-80 lakhs, collected over years and years of research, handcrafted in Sheffield, handmade files from France, and I mean special tools from here, tools belonging to three elders, they're all lost, they're stolen by the Punjab police. I was teaching their instrument making to youngsters. So I made efforts, but the people who should have protected and encouraged and supported the endeavor are the ones who destroyed that endeavor. There was the first school in that sense, you know, first school of its kind in South Asia that taught instrument making of instrument making of rare instruments that had been revived back from extinction, those instruments. But anyway, the efforts need to be made, yes, support needs to be there, and responsibility needs to be understood by the ones who matter. So I take your leave, people, and I was to be in conversation with the poet Manglesh Dabral on Wednesday, but he had something on Wednesday, so we'll be scheduling him on the 7th or after. So I will inform you in the next days when we schedule the next Baithak, which will be on Friday, of course, the next Baithak, otherwise if nothing happens on Wednesday. But I will inform you by Thursday the details of the weekend. It was lovely, and I'm writing, by the way, when I'm not offering, you know, you better times. It's been a fantastic weekend, but the one before, and even today morning, I finished a beautiful composition in Rag Shuddh Kannada, an ancient composition which I had remembered from my younger granduncle by Avtar Singh. And then its adaptation, one form in Darbari Kannada, was already written by them in the two volumes they wrote for Punjabi University Patiala in 79.
But the one that I've written all night today is the Shuddh Kanra version of the same composition. And that's quite extraordinary in that sense. So I wrote that. So I'm writing and I look forward to, you know, the proofs have come. I think I showed you guys, these are the proofs for the book that I am doing with the Murandu University. I've added 6 more compositions, and one of them is Prabhati Vibhas. It's a very beautiful one. For example, Re Ga Va Da Ni Pa Da Sa Ni Da Ni Pa Pa Da A Ga Re Ga Da Pa Ga Re Ga Sa Re Ga Ram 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 Aap Tyaagai Swant Charan Laag Man Pavit Jahe Bhaj. So the whole blend of Prabhati and Vibhas, I wrote that the day before yesterday. Today I wrote the Shuddh Kanra one. My voice is all dead, but just to give you an idea that the next 2 days, when I'm not, 2-3 days, when I'm not going to be doing the Baithak, I'm busy writing, churning the same day oil and night oil, night lamp and day lamps. But I look forward to see you on Friday. Until then, be productive, be constructive, be good, and be naughty. Laugh a lot. Shed your mental and spiritual constipations. If you don't find medicine, call me. I'll rid it off like that. Much love. Khuda hafiz. Varjika khalsa varjika fateh. Namaskar. A very good night. Satkar.